بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال تعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا وقال تعالى إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. یہ ایک اصولی بات ہے کہ جب کسی زمین میں فصل کے لیے بجائی کا کام کیا جاتا ہے تو اس سے پہلے اس کی صفائی کی جاتی ہے, اس کی جھاڑیاں اور اس پہ جو کچرا پڑا ہے اس کچرے کو اٹھایا جاتا ہے, اس کی جھاڑیاں کاٹی جاتی ہیں. جب وہ زمین صاف ستھری ہو جاتی ہے تو پھر اس پہ ہل چلتا ہے اور پھر اس پہ بیج ڈلتا ہے اور پھر فصل تیار ہوتی ہے. یہ اصولی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد قرآن مجید میں کئی جگہ بیان فرمائے ہیں. ان مقاصد میں اللہ تعالیٰ نے علم کے ساتھ انسانیت کو مزین کرنے سے پہلے تزکیے کا تذکرہ فرمایا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته کا مطلب ہے تبلیغ, دعوت. یعنی پہلے تو لوگوں کو مائل کرنا اور لوگوں میں شوق پیدا کرنا, یہ پہلا کام ہے. جب یہ ہو جائے تو اب کیا کرنا ہے؟ اب یہ کرنا ہے کہ پہلے ان کے اندر کی دل کی زمین کی صفائی کرنی ہے. چونکہ دل کی زمین کی صفائی نہیں ہوگی تو اس پہ علم کے پھل اور پھول نہیں کھلیں گے. چنانچہ فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. اللہ تعالیٰ کا تم پر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم پہ ایسا, تمہارے پاس ایک ایسے نبی کو بھیجا کہ جو نبی تمہیں دعوت دیتے ہیں, تمہیں حق راستے کی طرف بلاتے ہیں اور پھر تمہارا تزکیہ کرتے ہیں, تمہارے اندر کی زمین کی جھاڑیاں کاٹتے ہیں, اندر کے کچرے کو صاف کرتے ہیں. جب تمہارا دل صاف ستھرا ہو جاتا ہے تو پھر تمہارے دل کی زمین پر وہ علم کا بیج بکھیرتے ہیں جس سے پھول پھل تیار ہوتے ہیں اور اسے فصل تیار ہوتی ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. تو ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ تزکیے کا درجہ پہلے ہے, تعلیم کا درجہ بعد میں ہے. تزکیہ پہلے ہے, تعلیم بعد میں ہے. اور ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں, جس کلمے کو پڑھ کر
एक गैर मुस्लिम इस्लाम में दाखिल होता है, अगर हम उसमें भी गौर करें तो उसमें भी तज़किया पहले है और तालीम बाद में है। चुनांचे जब हम कलमा पढ़ते हैं तो कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ला, ये ला एक कुल्हाड़ी है, ये ला एक दरांती है, ये ला एक तलवार है जिससे सारी दुनिया के सारे गैर को काटा जाता है। जब वो गैर कट जाता है और उसकी नफी हो जाती है और उससे दिल पाक साफ हो जाता है तो फिर दिल इस लायक होता है कि उसमें अल्लाह का नूर आए। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़अलम अन्नहु ला इलाह इल्लाहु, ऐ मेरे नबी आप भी इस बात का यकीन करें, आप भी अपने दिल में इस बात को उतारें कि कोई नहीं ज़मीन में आसमान में हर तरफ मशरक़ में और मगरब में सवाए अल्लाह के। तो तज़किया पहले है और तहलिया बाद में है, तज़हीन बाद में है। और हम अपनी दुनिया के मामूलात में भी देखते हैं कि मेकअप बाद में किया जाता है, मुंह पहले धोया जाता है। यानी कि मेले कुचेले मुंह पे सुर्खी पाउडर लग रहा है तो ये तो और बुरा लगता है आदमी, मेले कुचेले चेहरे पे जब लिपस्टिक लगी हो और चेहरे पे पाउडर लगा हो तो ये तो फिर अजीब ही शक्ल बन जाती है। पहले चेहरे को साफ किया जाता है, धोया जाता है, उसके मेल कुचेल को उतारा जाता है, फिर उस पर जब मेकअप होता है तो फिर वो हुस्न को दोबाला कर देता है। बिल्कुल इसी तरह से पहले तज़किया होता है, दिल साफ होता है, दिल की झाड़ियाँ काटी जाती हैं, दिल से कचरे को साफ किया जाता है और अपनी कमियाँ दूर की जाती हैं, उसके बाद फिर दिल इस काबिल बन जाता है कि वो अल्लाह के लिए जलवा गाह बन जाए, अल्लाह के लिए तजल्ली गाह बन जाए, अल्लाह का मस्कन बन जाए, अल्लाह का अर्श बन जाए। ये बाद में होता है, सफाई उससे पहले होती है। हमारा ये इज्तिमा एक तसलसल के साथ है। जुम्मे से पहले हमने तौबा की है कि या अल्लाह अब तक जो कुछ हो गया माफ़ कर दे, अब हम गुनाह नहीं करेंगे। हमने तौबा कर ली, अब हम गुनाह नहीं करेंगे। जब तौबा कर ली तो अब जो बात भी होगी वो दिल पे असर करेगी। जब गुनाहों के पर्दे दिल पे हायल हों तो फिर अल्लाह की बात चाहे कितनी मुअस्सर हो असर नहीं करती। तो हमने तौबा कर ली, गोया दिल पे पड़े हुए पर्दे चाक कर दिए और दिल को साफ कर दिया, और अब जो भी बात होगी वो दिल पे असर करेगी। तो उसमें पहली चीज़ ये है कि हम सब के सब जो यहाँ जमा हैं, हम राह सलूक के मुसाफिर हैं, हम अल्लाह की तलब में आए हैं, दूर दराज से आए हैं और बड़ी मुश्किलों से बड़े खर्चे करके इस महंगाई के ज़माने में, इस सर्दी के ज़माने में, छुट्टियों के अयाम लोग तो पिकनिक पे गुजारते हैं और टूर करने चले जाते हैं और घूमने फिरने में लगा देते हैं, अपने ज़ाती काम निमटाने में लगाते हैं, लेकिन बहुत सा मजमा ये छुट्टियाँ अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह की तलब में गुजारने आया है, अल्लाह की मोहब्बत में आया है। इस सवात वालों ने बताया कि हम वहाँ से निकले, 9 घंटे एक जगह हमारी गाड़ी को खड़ा कर दिया गया, 9 घंटे गाड़ी में बैठे रहे कि अब मोटरवे कब खुलेगा। तो कितनी मशक्क़त है, दिन भी सफ़र में, रात भी सफ़र में और अगला दिन भी सफ़र में। तो ये इतनी सारी मशक्क़तें हम जो उठा के आए हैं तो हम क्या चाहते हैं? हम अल्लाह तक पहुँचना चाहते हैं, हम अल्लाह की मोहब्बत को पाना चाहते हैं, अपने दिल को अल्लाह की मोहब्बत से मुनव्वर करना चाहते हैं, क्योंकि यही चाहते हैं ना हम, यही चाहते हैं ना। अल्लाह को पाने आए किसी और को, अल्लाह को पाने आए। इन वजदतनी वजदत कुल शई व इन फ़क़तनी फ़क़त कुल शई, मेरे बंदे सिर्फ मुझे ढूंढना, किसी और को ना ढूंढना, इसलिए कि मैं तुझे मिल गया तो समझो तुझे सब मिल गए, और मैं तुझे न मिला तो तुझे कुछ नहीं मिला। तो हम सारे अल्लाह की तलब में आए हैं, लेकिन जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं, जिस रास्ते पे हम चले हैं, जिस रास्ते पे हम निकले हैं, हमें ये मालूम होना चाहिए कि इस रास्ते में क्या क्या रुकावटें हैं ताकि उसका पहले से इंतज़ाम हो। ऐसे लोगों के ज़ोर भी लगाते रहें
और इसी ज़ोर लगाते लगाते ज़िंदगी गुजर जाए और मंजिल भी ना मिले तो ये तो बड़े खसारे की बात होगी। कोई मुसाफिर सफ़र करता ही इसलिए है कि मैं मंजिल पे पहुंचूं, इसलिए थोड़ी सफ़र करता है कि सफ़र ही करना है। सफ़र से मकसूद मंजिल है, सफ़र से मकसूद सफ़र नहीं है। सफ़र से मकसूद क्या है? तो मंजिल में क्या क्या रुकावट है ये मालूम होना चाहिए। इसलिए आप देखते होंगे कि जब डॉक्टर पर्ची बनाता है तो दवाइयाँ भी देता है, लेकिन दवाइयों से ज़्यादा ताकीद इस बात की करता है ये नहीं खाना, ऐसे ना भाई ये खाते रहो फिर नहीं असर करेंगी दवाइयाँ। इसलिए अरबी ज़बान में भी कहते हैं कि ये जो परहेज़ है ना, परहेज़ ये बड़ी ज़रूरी है, परहेज़ दवाई से ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब अल्लाह के रास्ते में हम निकले हैं, अल्लाह को पाने निकले हैं, तो अल्लाह को पाने से क्या क्या चीज़ें रुकावट बनती हैं, ये एक ऐसी बात है जिसका पहले समझना ज़रूरी है। इसलिए कि हमारे कलमे की इब्तिदा नफ़ी से होती है, लिहाजा मनफी पहलू पहले आने चाहिए, मुस्बत पहलू बाद में आने चाहिए। तज़किया पहले है, तालीम बाद में है। तज़किया नफ़ी का नाम है और तालीम इस बात का नाम है। इसलिए आप हज़रात की खिदमत में आज वो चंद बातें अर्ज़ करेंगे कि जिन बातों में मुब्तला शख्स कभी भी अल्लाह को नहीं पा सकता। हज़ार ज़ोर लगाए, हज़ार मुराक़बे करे, हज़ार तिलावत करे, हज़ार तस्बीहें पढ़े, ज़िंदगी खानका के नाम वक्फ़ कर दे, किसी बुज़ुर्ग का खादम ख़ास बन जाए, अल्लाह नहीं मिलेगा अगर उन बातों में मुब्तला है तो। इन बातों में मुब्तला शख्स ज़िंदगी भर खाली रहता है, कभी भी अल्लाह को नहीं पाता। और फिर अजीब बात यह है कि अल्लाह को भी नहीं पाता, लेकिन वो मुराकबे करके, बुज़ुर्गों की खिदमत करके, खानकाहों में औकात गुजार के, खानकाही इज्तिमाओं में शिरकत करके और रिक्कत आमेज़ तकरीरें सुनकर आंसू बहा के वो समझता है कि मैं तो पहुंच गया, हालांकि वो पहुंचा हुआ नहीं होता। तो ये तो बड़ा खसारा है ना कि एक आदमी पहुंचा हुआ ना हो और सोचे कि मैं पहुंचा हुआ नहीं हूं। तो ये तो अच्छी बात है, अपनी हकीकत का एहसास तो है, लेकिन ये कितना बड़ा खसारा है कि एक आदमी पहुंचा हुआ ना हो और समझता हो कि मैं पहुंचा हुआ हूं। चुनाचे अल्लाह ताला ने उन लोगों को सबसे बड़े खसारे वाले नहीं फरमाया कि जो बुराइयों में ज़िंदगी गुजार रहे, जिन्होंने सारी ज़िंदगी हराम खाया, सारी ज़िंदगी जिना में गुजार दी, सारी ज़िंदगी गाने सुनने में गुजार दी, सारी ज़िंदगी हराम कारी में गुजार दी, अल्लाह ताला ने उनको अक्सरीन आमाला नहीं कहा। अक्सरीन आमाला सबसे ज़्यादा घाटे वाले इनको नहीं कहा, बल्कि फरमाया قل هل ننبئكم بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا। अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या मैं तुम्हें बताऊं कि सबसे बड़े घाटे नुकसान वाले कौन हैं? वो हैं जिनकी सारी मेहनतें यहीं रह गईं, उनके साथ कुछ न गया, जबकि वो समझते रहे कि हम तो बड़े अल्लाह वाले हैं, हम तो बड़े पहुंचे हुए हैं, हम तो बड़े नेक हैं। الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا। वो समझते रहे कि हम तो बड़े तीर मार रहे हैं, तहज्जुद का नागा नहीं, इशाक का नागा नहीं, चाश्त का नागा नहीं, अवाबीन का नागा नहीं, तकबीर उला का नागा नहीं, चिल्ले चार महीने का नागा नहीं, सेरोजे और गश्त और तालीम का नागा नहीं, किसी मजलिस जिक्र का नागा नहीं, तो हमसे बड़ा पहुंचा हुआ कौन होगा? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सबसे बड़े घाटे वाले हैं
जो ये समझ रहे हैं कि हम तो ठीक जा रहे हैं जबकि वो ठीक नहीं जा रहे, उनके अंदर में कुछ ऐसे कीड़े हैं, उनके अंदर में कुछ ऐसे जरासीम हैं, उनके अंदर कुछ ऐसी रुकावटें हैं, उनके अंदर कुछ ऐसे मवाने हैं कि जिसकी वजह से ये मंजिल से महरूम हैं और महरूम रहेंगे। वो दो असबाब हैं, एक ज़ाहरी हैं एक बातनी हैं। दो ज़ाहरी हैं दो बातनी हैं, ये चार रुकावटें हैं अल्लाह तक पहुंचने में। दो ज़ाहरी हैं दो बातनी हैं, दो ज़ाहरी हैं दो बातनी हैं, ये चार रुकावटें हैं। जो इनमें मुब्तला है ना वो कुछ भी कर ले उसे अल्लाह नहीं मिलेगा। ज़ाहरी रुकावटों का दूर करना आसान है, बातनी का दूर करना मुश्किल है, इसलिए ज़ाहरी पहले रस कर देते हैं। इसलिए कि इम्तिहान हाल में जब इंसान जाता है तो पहले आसान सवाल हल किए जाते हैं और फिर मुश्किल सवाल हल किए जाते हैं। ऐसे ना हो कि मुश्किल सवाल के पीछे लगकर सारा ही टाइम उसकी नज़र हो जाए और फिर टाइम ही ख़त्म हो जाए। तो जो ज़ाहरी रुकावटें हैं अल्लाह तक पहुँचने में वो दो हैं। ज़ाहरी रुकावटें अल्लाह तक पहुँचने में कितनी हैं? अल्लाह को पाने में जो ज़ाहरी रुकावटें हैं वो दो हैं। उनमें से एक जो दो जबड़ों के दरमियान ज़बान है वो, और दूसरी इंसान के माथे में लगी हुई दो आँखें। ये ज़ाहरी रुकावटें हैं। जब इंसान की ज़बान बेलगाम हो और उसकी निगाह आवारा हो तो वो लाख मुराकबे करे और लाख दीन की खिदमतें और मेहनतें करे, लाख मस्जिदें बनाए और मीनार बनाए और मस्जिद में खर्चे करे और लाख नेकी के काम करे, वो अल्लाह को नहीं पा सकता, अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए सारा मजमा अल्लाह की तलब में आया है। इसके लिए पहली ये शर्त है कि ये अपनी ज़बान और अपनी नज़र को काबू में कर ले। अगर हमारी ज़बान बेलगाम है, हमारी निगाह आवारा है, तो सच पूछिए अल्लाह नहीं मिलेगा। और इन दोनों की शरीयत में बड़ी अहमियत है, इन दोनों को काबू करने की शरीयत में बड़ी अहमियत है। हमारे नबी का इरशाद है, हमारे नबी से किसी ने पूछा, बुखारी शरीफ की हदीस है, अलैहि सलाम से किसी ने पूछा अय्युल इस्लाम में अफजल, या रसूल अल्लाह जितने मुसलमान हैं, जितने मुसलमान दुनिया में रहते हैं इनमें सबसे अफजल कौन है? अय्युल इस्लाम में अफजल, मुसलमानों में सबसे अफजल कौन है? आपने ये नहीं फरमाया अक्सर हम जिक्रन लिल्लाह अतवल हम क़ियामन बिल्लैल अक्सर हम खुरूजन फी सबीलिल्लाह अक्सर हम जिहादन फी सबीलिल्लाह अक्सर हम इन्फाकन फी सबीलिल्लाह। ये जवाब नहीं दिया आपने। सबसे ज़्यादा मुराकबे करने वाला, सबसे ज़्यादा जिक्र करने वाला, सबसे लंबा क्याम रात को करने वाला, सबसे लंबी तहजुद पढ़ने वाला, सबसे ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में निकलने वाला, सबसे ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाला, सबसे ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला, ये नहीं। और फरमाया अय्युल इस्लाम अफजल, मुसलमानों में सबसे अफजल कौन है? आपने फरमाया अल मुस्लिम मन सलम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमानों में सबसे अफजल मुसलमान वो है कि जिसकी ज़बान से और उसके हाथ से दूसरे महफूज हों। ज़बान का कंट्रोल शरीयत में इतना मतलूब है, इतनी इसमें इतनी इसकी ताकीद है कि इसमें गुंजाइश है ही नहीं। हमारे नबी से एक शख्स ने पूछा या रसूलल्लाह एक औरत है बेचारी इतनी फाल नहीं है, आमाल में इतनी फाल नहीं है, बस फ़राइज़ वाजिबात मोटी मोटी चीज़ें करती है, ज़्यादा उसको इबादत का शौक़ नहीं है, लेकिन है बड़ी खुश अखलाक, पड़ोसी उनके साथ बड़ा अच्छा सलूक है उसका। और एक ऐसी औरत है उसकी नमाज के क्या कहने, उसकी तस्बीह और ज़िक्र और तिलावत के और उसकी तहज्जुद के क्या कहने, बड़ी इबादत गुजार है, लेकिन ज़बान उसकी बड़ी तेज़ है, ज़बान उसकी बड़ी कड़वी है। आपने फरमाया ये वाली जो आमाल में ज़्यादा फ़ाल नहीं ये जन्नती है,
और वो जो आमाल में तो बड़ी फ़ाल है लेकिन ज़बान भी उसकी बड़ी कैंची की तरह तेज़ है, वो जहन्नमी है। लंबी ज़बान वाला अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता, बोलते रहने वाला अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता। अल्लाह तक वो पहुंचेगा जो खामोश रहना सीखेगा। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हमारे नबी ने फरमाया, मुआज़ आपने फरमाया, अबू ज़र क्या मैं तुझे ऐसा अमल न बताऊं, अल्लाह अख़बिरुक बिअमलिन खफीफिन अलल जसद सकीलिन फिल मीज़ान, क्या मैं तुम्हें ऐसा अमल न बताऊं जो जिस्म पे बहुत हल्का है, उसको करने में कोई ज़ोर नहीं लगता लेकिन जब उसे क़यामत के दिन रखा जाएगा ना नेकियों के पलड़े में तो वाह वाह एकदम पलड़े को झुका देगा। सकीलिन फिल मीज़ान। हज़रत अबू ज़र ने कहा, अजल या रसूलल्लाह, रसूलल्लाह ज़रूर बताइए। आपने फरमाया, असमत व हुस्नुल खुल्क, खामोश रहना और अच्छे अखलाक बरतना। खामोश रहना, खामोश रहना अमल है, खामोश रहना भी अमल है। सिर्फ पढ़ना अमल नहीं है, सिर्फ बोलना अमल नहीं है, खामोश रहना भी अमल है। खानकाओं में इसकी मशक कराई जाती है। हमारे हज़रत मौलाना तारिक़ अमीर साहब फरमाते हैं और उनसे पहले दूसरे मशाइख ने भी ये बात फरमाई है कि जैसे बड़ों को, जैसे छोटों को बोलना सिखाया जाता है ना, छोटों को बोलना सिखाया जाता है ना, छोटे को जुमले याद कराए जाते हैं उसको बोलना सिखाया जाता है, इसी तरह बड़ों को खामोश रहना भी सिखाना चाहिए। छोटों को जैसे बोलना सिखाना है ना, ऐसे ही बड़ों को खामोश रहना सिखाना है कि खामोश कैसे रहा जाता है। बोलना सीख गए ना, बस अब काफ़ी है, अब खामोश रहना सीखो, अब चुप रहना सीखो। असमत व हुस्नुल खुल्क, खामोश रहना और अच्छे अखलाक बरतना। हमारे नबी फरमाते हैं ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो करने में बहुत हल्की हैं लेकिन मीज़ान में इनका बड़ा वज़न है। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी से एक दफ़ा उन्होंने दरख्वास्त की, अल्लाह के नबी ने उनसे फरमाया, फरमाया मुआज़ क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज़ बताऊं जिससे तेरा सारा दीन महफूज हो जाए। पैसे तिजोरी में महफूज किए जाते हैं, आजकल लोग बैंकों में पैसे महफूज करते हैं, तिजोरी में महफूज करते हैं, पहले ज़माने में ज़मीन में दफन कर दिया करते थे ख़जाने। तो हमारे नबी फरमाते हैं, ए मुआज़ क्या मैं तुम्हें दीन को महफूज करने वाला अमल बता दूं जिससे तेरा दीन महफूज रहे, की हुई नेकियां ज़ाया होने से बच जाएं, क्या मैं तुम्हें ऐसी नेकी बताऊं? ज़रूर बताइए या रसूलल्लाह। तो आप अलैहिस्सलाम ने कौल बाद में फरमाया, अमल पहले फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने अपने अंगूठे और शहादत वाली उंगली से अपनी मुबारक ज़बान को पकड़ा और पकड़कर उसको थोड़ा सा बाहर निकाला और फिर अपनी मुबारक ज़बान को छोड़कर हज़रत मुआज़ से फरमाया, मुआज़ इसको काबू में रखना तो दीन महफूज हो जाएगा, अगर ये आज़ाद हो गई तो दीन ज़ाया हो जाएगा। तो हज़रत मुआज़ कहने लगे, या रसूलल्लाह क्या ज़बान के बोलों से भी पकड़े जा सकते हैं क्या हम, हल नुआखज़ु बिमा तकल्लमत बिही अलसिनतुना, क्या हम अपनी ज़बान के बोलों पे भी पकड़े जा सकते हैं? आपने फरमाया, हल यकुब्बुन नास अला मनाखिर वुजूहिहिम इल्ला हसाइदु अलसिनतिहिम, मुआज़ मुंह के बल लोगों को जहन्नम में घसीट के ले जाने वाली चीज़ ये ज़बान के बोली तो है। इसलिए मेरे दोस्तों, ज़बान की आज़ादी ने और ज़बान की आवारगी ने और ज़बान के बेकाबू होने ने आज दीन को भी बर्बाद कर रखा है और दुनिया को भी बर्बाद कर रखा है। जितने घरों में झगड़े हैं ना इस वक्त, जितने घरों में झगड़े हैं,
आप तहकीक करेंगे इसके पीछे कोई बोल होगा। 99% झगड़े जबान से निकले हुए बोलों की वजह से, 99% झगड़े जबान के बोलों की वजह से, और इस जबान की वजह से दिल फटते हैं, इस जबान की वजह से नफरतें आती हैं, इस जबान की वजह से मियां बीवी एक दूसरे से बेजार हो जाते हैं, बीवी खुला का मुतालबा करती है, खाविन तलाक देने की कोशिश करता है, चुनाचे नतीजा ये होता है कि वो इधर चला जाता है, वो इधर चली जाती है, बच्चे बेचारे रुल जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं, एक नस्ल बर्बाद हो जाती है जबान के बोलों की वजह से। इसलिए कहते हैं जुर्मुहू सगीरुन व जुर्मुहू कबीरुन, जबान अपनी साइज के लिहाज से बहुत छोटी है लेकिन इससे निकलने वाले जो अल्फाज हैं ये बड़े पुरतासीर हैं, बड़ा असर है। अभी देखें ना, आप हजरात बैठे हुए हैं, अभी मैं किसी जानने वाले को कहूं कि भाई आप क्यों आए इज्तिमा में, आपकी तो मैं शक्ल भी नहीं देखना चाहता, क्यों आए आप इज्तिमा में, उड़ जाए यहां से। अब ये हो सकता है कि मैं ऊपर ऊपर से कह रहा हूं चेक करने के लिए कि देखूं कि इसमें डांट बर्दाश्त करने की सकत है कि नहीं है, ये हो सकता है, मुमकिन है ना, लेकिन मेरे ये तीन जुमले उसको इस बात पे मजबूर कर देंगे कि वो बिस्तर उठाए और अपने घर चला जाए और कभी मेरा मुंह भी ना देखे, और कोई कहे भी कि चले मजलिस में कुछ रहने दो, देख ली है मजलिसें, देख ली हैं अखलाक। हालांकि ये हो सकता है कि मैं दिल से ना कहूँ वैसे ऊपर ऊपर से कहूँ, इतना असर है जबान के बोलों में। खाविंद अपनी बीवी से कहे तू मुझे एक मिनट के लिए अच्छी नहीं लगती, आप उस बीवी से पूछें उसके दिल पे क्या गुजर रही है। हालांकि यही खाविंद अंदर में उस पर मरता है लेकिन उसका जो ये बोल है ना वो उसकी पिछली सारी मेहनत को साफ कर देगा, इतना जबान के बोलों में असर है। हजरत अली फरमाते हैं जराहातुस्सिनान लहलतियामु वला यल्तामु मा जरहल लिसानु, तीरों और नेज़ों के ज़ख्म भी भर जाते हैं लेकिन ज़बान के ज़ख्म इतने गहरे होते हैं कि ज़िंदगी गुजर जाती है मगर भरते नहीं। इसलिए अल्लाह तक पहुँचने के लिए इन दीवारों को गिराना ज़रूरी है, इन रुकावटों को हटाना ज़रूरी है, उनमें बुनियादी रुकावटें जो ज़ाहरी रुकावटें हैं ना वो ये दो हैं, एक ज़बान और एक नज़र, इन दोनों को जो काबू नहीं करेगा वो चाहे कुछ भी कर ले अल्लाह को नहीं पा सकता। और आसान बात ये है कि खामोश रहें बस, इसलिए कि ज़बान जब खोली जाती है ना फिर काबू में नहीं रहती, फिर ये इंतखाब इंतखाब का चक्कर ख़त्म हो जाता है, सिलेक्शन का चक्कर ख़त्म हो जाता है कि कौन सा लफ्ज़ बोलना चाहिए कौन सा नहीं बोलना चाहिए, ये मामला फिर इंसान के कब्ज़े में नहीं रहता। जब वो ज़बान का ताला तोड़ देता है, जब वो ज़बान की मुहर हटा देता है तो फिर उसको ये ख्याल नहीं रहता कि कौन सा बोलना था कौन सा नहीं बोलना था, फिर जो भी आता है वो बोलता चला जाता है। इसलिए हमारे नबी का इरशाद सोने के पानी से लिखने का है, आप फरमाते हैं मन सकत सलिम व मन सलिम नजा, जो खामोश रहा बहुत सी मुसीबतों से बच गया, व मन समत नजा, जो खामोश रहा उसने नजात पा ली। इसलिए आसान बात है कि बोलो ही नहीं, खामोश रहना आसान है खामोश होना मुश्किल है। बात वाज़े हो गई, खामोश रहना आसान है खामोश होना मुश्किल है। आप खामोश हैं खामोशी रहें आसान है, लेकिन आप बोल कर फिर अब कहें कि मैं खामोश हो जाऊं, खुलने के बाद ज़बान काबू में नहीं रहती। इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको अल्लाह ने दाई बना के भेजा, क्या बना के भेजा, वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबशिरीन व मुनज़िरीन
इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा व दाईयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। इन दोनों आयतों में अल्लाह कह रहे हैं, ए मेरे नबी, मैंने तुम्हें दाई बना के भेजा है। क्या बना के भेजा है? दाई बना के भेजा है। क्या बना के भेजा है? बार बार कहें, क्या बना के भेजा है? लेकिन सहाबा कहते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवील अस्सम ला यतकल्लम फी गैर हाजा कलामहू फसलन ला फजूल वला तकसीर। अल्लाह के नबी लंबा खामोश रहते थे, यानी अगर आपके 24 घंटे शुमार किए जाएं कि कितना बोलते हैं, कितना खामोश रहते हैं, तो ज़्यादा औकात खामोश रहते थे, थोड़ा वक्त आप बोलते थे, और जो बोलते थे वो भी इतना जच्चा तुल्ला कि एक लफ्ज़ भी ज़्यादा नहीं होता था। ला फजूल वला तकसीर, इतना कलाम तवील नहीं होता था कि जिसमें एक लफ्ज़ भी जायद हो। अच्छा, और इतना मुख्तसर भी नहीं होता था कि सुनने वालों को समझ में नहीं आएगी क्या क्या रहे, अब उसकी तशरीह की ज़रूरत पेश आए, इतना छोटा भी नहीं होता था। लेकिन आपके कलाम में एक लफ्ज़ भी जायद नहीं होता था। ला फजूल, लाए नफी जिन्स, कोई फजूल बात नहीं, कोई जायद कलाम नहीं, कोई जायद हर्फ और लफ्ज़ नहीं, जच्चे तुले अल्फाज। हालांकि आप दाई थे, लेकिन आप लंबा खामोश रह रहे हैं। जो लंबा खामोश रहते हैं उनकी थोड़ी दावत ज़्यादा असर रखती है, जो ज़्यादा बोलते हैं उनकी बड़ी दावत भी कम असर रखती है। ज़बान को काबू में रखना ये सालिक के लिए बुनियादी शर्त है। यानी जैसे नमाज बग़ैर गुस्ल के नहीं होती ना, जनाबत में कोई नमाज पढ़े तो उसको सवाब मिलेगा या वो गुनाहगार होगा? बाज़ उलमा कहते हैं काफिर हो जाएगा। जनाबत में किसी ने नमाज पढ़ी तो वो काफिर है जानकर। जैसे नमाज के लिए नजासत से पाक होना ज़रूरी है ना, ऐसे ही अल्लाह तक पहुंचने के लिए ज़बान का काबू में रहना ज़रूरी है। बहुत लंबी हो गई है ज़बान, हर बात पे तबसरा, हर बात पे तज़िया, हर बात पे तनकीद, हर एक के कीड़े, हर एक पर तबसरे, ये महबूब तरीन मशगला बन चुका है। दुनियादारों का तो क्या कहना, इन दीनदारों का भी ये महबूब मशगला बन गया है। तबसरे, तनकीद, तज़िये, बुज़ुर्गों में दर्जा बंदी करना, ये सालिकीन का महबूब मशगला है। बुज़ुर्गों में दर्जा बंदी करना, इसलिए भाइयों इस इज्तिमा से ये नियत करके जाएं कि मैंने ज़बान को अब लगा देना है ताला और चाबी फेंक देनी है किसी दरिया में। मन कसर लगतुहु कसर गलतुहु, जो ज़्यादा बोलता है वो ज़्यादा गलतियां करता है। खामोशी की मशक करना, ये रुकावट, बोलना रुकावट है। दूसरी चीज नज़र, ज़ाहरी रुकावटों में से दूसरी चीज़ क्या है? नज़र। और अब तो इसके भी ये भी हमारी बड़ी बेकाबू हो गई है, ख़ासतौर पर जब से ये मोबाइल आए हैं तब से तो निगाह को पाक रखना मुश्किल हो गया है। हज़ारों में कोई होगी आँख जिसने कभी नाजायज़ न देखा हो, वरना हज़ारों में भी शायद वो आँख ना मिले जिसने नाजायज़ ना देखा। बूढ़े बूढ़े होंगे जिन्होंने नाजायज़ ना देखा हो, लेकिन इन नौजवानों में कोई ढूंढने से लाखों में मिले तो मिले, वरना मुश्किल। और जब तक इंसान की नज़र बेकाबू रहती है वो कभी भी अल्लाह की मोहब्बत की लज्जत नहीं पा सकता, अल्लाह के नाम की मिठास नहीं पा सकता। निगाहों को झुकाना, निगाहों को झुकाए रखना अल्लाह के नाम की मिठास को पाने के लिए बुनियादी शरायत में से है। लोग कहते हैं नमाज़ में खुशु खुजू नहीं है, हम कहते हैं निगाहें नीचे कर लो, नमाज में लज्जत आना शुरू हो जाएगी। कहते हैं मुराकबे में मज़ा नहीं आता, हम कहते हैं निगाहें झुका लो, मुराकबे में मज़ा आएगा।
कहते हैं दुआओं में रोना नहीं आता, हम कहते हैं निगाहों को झुका लो, दुआओं में रोना भी आएगा। दुआएं कबूल नहीं होती, हम कहते हैं निगाहें नीची कर लो, दुआएं कबूल होंगी। अच्छे अच्छे ख्वाब नहीं आते, हम कहते हैं निगाहें झुकाओ, जो दिन को देखोगे वही रात को देखोगे। जब दिन को सारा दिन अल्लाह की मोहब्बत में गुमसुम रहे, अल्लाह की मोहब्बत में महव रहे, तो फिर रात को भी अल्लाह ऐसे ही मनाजिर दिखाएगा। और अगर दिन को दुनिया की इन फानी फना हो जाने वाली हसीनाओं को देखोगे और दुनिया के पेशाब और पाखाने से भरे हुए जिस्मों को तकते रहोगे, तो लामाना फिर यही होगा, रात को भी यही होगा। हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह कि मैं दो बातें अर्ज करता हूं, इन दोनों बातों में जोड़ आप बिठाना। फरमाया करते थे, पहले उनका कौल सुन लीजिए, फरमाया करते थे कि अल्लाह का फजल है जब चाहता हूं हुजूर को देख लेता हूं, दिल के आईने में है तस्वीर यार, जूं जरा गर्दन झुकाई देख ली। अल्लाह का शुक्र है जब चाहता हूं हुजूर को देख लेता हूं, नामुमकिन नहीं है ये होता है। एक बात, हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हजरत शेखुल हदीस कुतुबुल अख्ताब मौलाना मोहम्मद जकरिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि हजरत जब अपने घर से मदरसे की तरफ जाते थे तो रास्ते में बाजार पड़ता था, जब चलते थे तो नीचे नहीं देखते थे, जब चलते थे तो अपने पांव की पीठ पर नजर रखते थे, पांव की पीठ पर नजर रखकर मदरसे जाते थे। मौलाना इलियास साहब चलते हुए नजर कहां रखते थे, कहां पे रखते थे? हम तो बहुत आसान बात कहते हैं कि भाई सजदे की जगह नजर रखो, मौलाना इलियास साहब पांव की पीठ पे रखते थे। और ये तरीका हमारे मशायख नक्शबंदिया का है, वो फरमाते हैं नजर बर कदम, ये एक सबक है, मुस्तकिल एक सबक है, नजर बर कदम, निगाह इतनी नीचे हो कि पांव की पीठ पे पड़ रही हो, नजर बर कदम ये एक सबक है, ये एक इस्तिलाह है मशायख नक्शबंद की, नजर बर कदम। कहते हैं जब नजर बर कदम होगी ना तो फिर खलवत दर अंजुमन हो जाएगी। क्या मतलब? जब नजर पांव की पीठ पे जम जाएगी और नजर कभी उठेगी ही नहीं, तो अल्लाह ताला आपको वो कैफियत अता फरमाएगा अपनी याद की, अपनी मोहब्बत की, कि दुनिया आपके आसपास हो लेकिन आपका दिल अल्लाह से जुड़ा रहेगा। खलवत दर अंजुमन, महफिल में भी आप अपने आप को अल्लाह के साथ तनहा महसूस करेंगे। जब नजर टिकेगी पांव की पीठ पर तो खलवत मिलेगी अंजुमन में। मौलाना इलियास साहब ऐसे चलते थे और फरमाते हैं कि अल्लाह का शुक्र है जब चाहता हूं हुजूर को देख लेता हूं। जोड़ समझ में आ रहा है? हम चाहते हैं कि हसीन चेहरों को देखने के मजे भी लूटते रहें और ज्यारतें भी होती रहें, हसीन चेहरों को देखने के मजे भी लूटते रहें, अल्लाह से मोहब्बत का मजा भी लूट रहे। ये कैसे हो सकता है? ये नहीं हो सकता। चूं खुदा ख्वाही व चूं दुनिया ए दूं, ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनून, हम खुदा ख्वाही व हम दुनिया ए दूं, ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनून। तू गंदी दुनिया भी चाहता है और अल्लाह से ताल्लुक और कुर्ब भी चाहता है, तू पागल तो नहीं हो गया है कि एक बर्तन में पानी भी इकट्ठा किया हुआ है और उसी में आग भी चाहता है? जिस बर्तन में पानी है उसमें आग कैसे लगेगी? हम खुदा ख्वाही व हम दुनिया ए दूं, ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनून। निगाहें काबू में नहीं है और अल्लाह की तलब में निकले हैं, ये दोनों बातें जमा नहीं हो सकती, लिहाजा अपनी निगाहों को काबू करना पड़ेगा। और बताइए इसमें खर्चा क्या है? निगाह को झुकाने में कौन सा खर्चा होता है, कौन सी बैटरी खर्च हो जाती है?
कौन सा पेट्रोल खर्च होता है। हमारे उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना ज़ाहिर शाह साहब नव्वर अल्लाह मरकज़हू फरमाया करते थे, कुछ नहीं चाहिए सिर्फ तुम्हारी जान चाहिए। को खर्चा वर्चा नहीं, अल्लाह को पाने के लिए को खर्चा वर्चा नहीं चाहिए, सिर्फ अपनी जबान और निगाह को काबू कर लो, फिर देखो कितना मजा आता है। अपने दोस्तों से कहता रहता हूं 24 घंटे निगाह को झुका के देख लो, उसके बाद जो नमाज पढ़ोगे उसमें मजा ना आए तो कहना, उसके बाद सर झुका के मुराकबे में बैठ के देखो, दिल से अल्लाह अल्लाह की सदाएं ना गूंजे तो कहना, एक दिन निगाह को झुकाने की मशक करके देख लो। ये दो जाहिरी रुकावटें हैं, जो रुकावटें हर सालिक को दरपेश हैं और हर सालिक इसी वजह से पीछे जाता है, अल्लाह को नहीं पा पाता। तो मैं और आप अल्लाह से मांगे, अल्लाह ये जबान तूने दी है, ये आंख भी तूने दी है, मैं इसको काबू नहीं कर सकता, तू मेरी मदद कर ताकि ये काबू में आ जाए। और ये मेरे अल्फाज नहीं, ये सरकार दो आलम के अल्फाज हैं। हमारे नबी फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा इन्न कुलूबना व नवासियना व जवारिहना बियदिक लम तुमल्लिकना मिन्हा शैया फ़ैदा फ़अल्त ذلك बिना फ़कुन अंत वलीयना वहदिना इला सवा इस सबील। एल्ला ये आज़ा और ये सारा वजूद मुझे तूने दिया है, एल्ला आपने मुझे इन पे कुदरत भी तो नहीं दी, एल्ला जब आपने मुझे बेबस कर दिया है तो मेरे रब फिर मेरी मदद भी तो करना, मेरी मदद भी तो करना और मुझे उस रास्ते पे चला जो तुझे पसंद है। اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل। ये मसनून दुआ है हमारे नबी की। الحزب العظم एक किताब है, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने उसमें हमारे नबी की दुआएं जमा की हैं, जो हमारे नबी ने दुआएं मांगी हैं ना वो उसमें जमा की हैं। उन दुआओं को पढ़ना चाहिए, उन दुआओं का जो तर्जुमा किया है वो हमारे बड़े बुजुर्ग अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द रशीद अल्लामा दौरान हजरत मौलाना बद्र आलम मीरठी रहमतुल्लाह अलैह जो जन्नतुल बकी में मदफून है, उन्होंने उसका तर्जुमा किया है। ऐसी दुआएं कुछ ना पूछो, वो दुआएं पढ़नी चाहिए, याद करनी चाहिए और उन्हें अल्लाह से मांगते रहना चाहिए। तो भाई ये दो चीज़ें हैं जो जाहिरी रुकावट हैं, इनको काबू किए बगैर हमारी हर कोशिश हमें और पीछे कर देगी, और पीछे कर देगी, और पीछे कर देगी। और ये जो बात व्यर्ज कर रहा हूँ ना, हर एक अपने आप से पूछे कि यही ऐसे ही है कि नहीं, कि भाई ऐसे ही है कि नहीं, ऐसी है कि नहीं। ये दो जाहिरी रुकावट है और दो बातनी रुकावट है जो अल्लाह तक इंसान के पहुंचने में आड़े आ जाती हैं, हायर हो जाती हैं, दीवार बन जाती हैं, अल्लाह तक नहीं पहुंचने देती। अंदर की दो रुकावटें, उनमें से एक अपने आप को कुछ समझना, हैसियत चाहना, अपने आप को कुछ समझना, अपनी हैसियत बनाना, अपने आप को कुछ समझना, अपने आप को औरों से बरतर और बाला समझना, ये वो रुकावट है जो हमेशा इंसान को अल्लाह से महजूब रखती है, दूर रखती है। इसलिए उलमा कहते हैं अल इल्म अल हिजाब अल अकबर, सबसे बड़ा अल्लाह तक पहुंचने में हिजाब और रुकावट वो इल्म है। अरे इल्म कैसे रुकावट बन गया? तो कहते हैं इसलिए कि इल्म से घुमंड आता है और घुमंड ही सबसे बड़ी रुकावट है। अपने आप को कुछ समझना, दुनिया में कुछ चाहना, दुनिया में रुतबा चाहना, दुनिया में बड़ा बनने का जज्बा, दुनिया में हैसियत बनाने का जज्बा, मेरे आगे पीछे लोग हों, मेरी बात पे वाह वाह हो, कोई मुझ पर तनकीद ना करे, कोई मुझ पर उंगली ना उठाए, सबको मैं अच्छा लगूं, ये जज्बा
किसको अच्छा लगूं, किसको अच्छा लगूं। ये जज्बा जो है ना, ये अल्लाह तक कभी नहीं पहुंचने देगा। बड़ा बनने का जज्बा, ये अल्लाह तक कभी नहीं पहुंचने देगा। हमारे हजरत जी दामत बरकातहुम अलिया ने एक किताब लिखी है सालकीन के लिए, शजरा तैयबा, शजरा तैयबा। उसमें कुछ हिदायत हैं जो उन्होंने लिखी हैं, फिर हमने उनमें से कुछ चीज़ें तोशे सालिक में नकल की हैं। तो उसमें शुरू शुरू में एक बात लिखी है, सालिक को चाहिए कि पीर बनने की नीयत न करे वरना तबाह हो जाएगा। ये अल्फाज हैं, वरना क्या हो जाएगा। मैं तो यकीन जाने ये जब पहली दफ़ा पढ़े थे तो मैं तो हिल के रह गया। मैंने कहा ये तो यहाँ ये होना चाहिए था ना कि सालिक को चाहिए कि पीर बनने की नीयत करे वरना पीछे रह जाएगा, वरना कुछ हासिल नहीं होगा, वरना खाली रहेगा। और हज़रत ने भी अपने हज़रत की किताब से नकल करके लिखा है, हमने अपने हज़रत की किताब से नकल किया है, उन्होंने अपने हज़रत की किताब से नकल किया। सालिक को चाहिए कि पीर बनने की नीयत करे, नीयत न करे वरना तबाह हो जाएगा। ये जो बड़ा बनने का जज्बा है ना, ये रुकावट है, ये अल्लाह तक नहीं पहुंचने देगा। और ये ऐसा मर्ज है कि दीनदारों में ज्यादा होता है, ये दीनदारों में ज्यादा होता है बड़ा बनने का जज्बा। दुनियादारों में भी होता है, लेकिन दुनियादारों में इतना बुरा नहीं लगता चूंकि है ही दुनियादार है, दीनदारों में जरा ज्यादा बुरा लगता है। एक आलिम ने दूसरे आलिम पे गुस्से हुए इस बात पे कि इश्तेहार में आपने मेरा नाम नीचे क्यों लिखा। अल्लाह अकबर कबीरा, इतनी बड़ी जुर्रत। इस बात पे गुस्से हुए कि आपने इश्तेहार में मेरा नाम नीचे क्यों लिखा। ये अपने अकाबर की जिंदगियों से नावाकफियत की वजह से। अगर हम अपने अकाबिर को देखें जो वाकई अकाबिर थे, अगर हम उनकी जिंदगियां पढ़ें, उनकी जिंदगियों को देखें, तो सच पूछें अकल दंग रह जाती है, इंसान हैरान हो जाता है। शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, मुर्शिदुल अरब वल अजम, हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी नव्वर अल्लाह मरकदहु, जो अपने जमाने के इमाम थे, हजरत मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वो अपने ज़माने के अबू हनीफा थे, अपने ज़माने के जुनेद बगदादी और शिबलिये और शिबलिये ज़माना थे। इतने बड़े अल्लाह वाले थे, इल्म में इतने बड़े कि गोया इमाम अबू हनीफा को छू रहे, और फनाइत में और बुजुर्गी और विलायत में इतने बड़े कि गोया जुनेद और शिबली की गोया तस्वीर हैं, इतने बड़े अल्लाह वाले हैं। उनका हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह से सियासी हवाले से एक इख्तिलाफ था। वो फरमाते थे पाकिस्तान बनना चाहिए, वो चाहते थे पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए। वो कहते थे पाकिस्तान बने ताकि सबसे अलग थलग एक ही कम्युनिटी हो, और दीन पे चलना और दीनी कवानीन को नाफिस करना आसान हो। और वो फरमाते थे कि अंग्रेज़ों ने मुल्क मुसलमानों से लिया है, तो अंग्रेज़ को चाहिए कि मुल्क मुसलमानों को वापस करे और मुसलमान ही पूरे हिंदुस्तान के मालिक बने। वो ये कहते थे अंग्रेज़ क्यों हमें तकसीम कर रहा है, जब अंग्रेज़ ने हमसे जितना खित्ता लिया था उतना खित्ता हमें वापस करे, और जिस कम्युनिटी से लिया था उन्हीं को वापस करें। मुसलमानों से लिया था, मुग़लों से लिया था, वो मुसलमान थे, हम मुसलमानों को वापस करें, ये क्यों हमें तकसीम कर रहा है। हज़रत मदनी का ये नज़रिया था, इसमें इख्तलाफ था। चुनाचे ये मुस्लिम लीग की ताइद में थे और वो कांग्रेस की ताइद में थे। नीचे वाले इस बात को ज़रा ज़्यादा उछालते थे कि बहुत शदीद इख्तलाफ है, ये है और वो है, लेकिन बड़ों में ऐसे नहीं था हकीकत में। एक दफ़ा हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह मुसाफिर किस्म के आदमी थे, हर वक्त सफ़र में, कभी कहीं कभी कहीं, न आराम न खाना न पीना, बस चल सो चल।
ये उनकी ज़िंदगी थी। एक दफ़ा आधी रात को कोई 12 बजे के करीब थाना भवन हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत के लिए पहुँच गए। पता था कि हज़रत थानवी अभी नहीं होंगे, सो गए होंगे, लेकिन उन्होंने सोचा कि चला जाऊँगा खानका में जाके सो जाऊँगा, सुबह को हज़रत से मुलाकात हो जाएगी। लेकिन जब आए तो खानका का दरवाज़ा बंद था, बाहर एक टेबल रखा हुआ था, संदल जो टेबल होता है ना लकड़ी का बना हुआ, ऐसा रखा हुआ था, तख्त रखा हुआ था। तो हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो उस वक्त उम्मत मुस्लिमा के इमाम थे, लाखों इंसानों के दिल की धड़कन थे, कुतुबुल इरशाद थे, शेखुल इस्लाम थे, जब उन्होंने देखा कि खानका का दरवाज़ा बंद है तो वहीं वो जो बाहर तख्त पड़ा हुआ था ना उसी पे रखा थैला और लेट गए। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फजर की नमाज के लिए अजान होते ही जब सवेरे घर से निकलकर मस्जिद को जाने लगे तो अंधेरा था। जब गुज़रे तो देखा कि तख्त पे कोई लेटा हुआ है, तो थानवी रहमतुल्लाह फरमाने लगे कौन है, तो एकदम उठ के बैठ गया, फरमाया हुसैन अहमद। क्या फरमाया? तो कहने लगे देवबंद वाले। कह जी का, अरे हज़रत आप ऐसे ही लेट गए? तो कहा हज़रत रात को ताखीर से पहुंचा था तो इसलिए दरवाज़ा बंद था तो मैं यहीं लेट गया, और आप चूंकि कवानीन के पाबंद हैं, आपके ज़वाबित हैं, कवानीन हैं, उसूल हैं, लिहाजा मैंने आपके उसूलों में कोई रखना डालना मुनासिब नहीं समझा। दरवाज़ा खटखटाते तो दरवाज़ा खुल जाता, अंदर जगह मिल जाती, लेकिन चूंकि खानका का कानून था कि इतने बजे दरवाज़ा बंद हो जाएगा, लिहाजा उस कानून की पासदारी करते हुए बाहर तख्त में लेट गया बगैर बिस्तर के। हज़रत थानवी फरमाने लगे हज़रत कवानीन औरों के लिए हैं, आपके लिए थोड़ी है। जब फजर की नमाज का वक्त हुआ तो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे हज़रत फजर की नमाज आप पढ़ें। तो हज़रत मदनी फरमाने लगे हज़रत मैं कैसे नमाज पढ़ाऊँ, मैं तो इस्तीफादे की नीयत से आया हूँ, नमाज तो आपके पीछे पढ़ना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, नमाज तो आप ही ने पढ़ानी है। हज़रत थानवी ने इतना इसरार किया कि आखिर मजबूर होकर हज़रत को मसल्ले पे आना पड़ा, मसल्ले पे तशरीफ़ ले आए। अच्छा, हज़रत की आदत शरीफा ये थी कि सुन्नत में कभी कोताही नहीं करते थे, और ये वक्त था जुम्मे की सुबह का, शब जुम्मा में आए थे हज़रत मिलने के लिए, अब ये जुम्मे की फजर की नमाज है, और जुम्मे की फजर की नमाज में पहली रकात में सूरह सजदा और दूसरी रकात में सूरह दहर, ये पढ़ना मसनून है। चुनाचे हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने शुरू कर दी सूरह सजदा पहली रकात में, फिर सारा मजमा खुद भी सजदे में गए, सारा मजमा भी सजदे में गया, और दूसरी रकात में सूरह दहर पढ़ी। जब सलाम फेरा तो जो मोहल्ले के दाएं बाएं के देहाती नमाज में आए हुए थे हज़रत थानवी से कहने लगे किस जाहिल अनपढ़ को खड़ा कर दिया था कि फजर की नमाज में अभी तरावी की तरह सजदे करवा रहा है, किस जाहिल को खड़ा कर दिया था कि फजर की नमाज में भी सजदे करवा रहा है, सजदे तिलावत करवा रहा है। तो हज़रत मदनी कहने लगे अजी मैं तो पहले ही कह रहा था कि मैं जाहिल हूँ, हज़रत ने ज़बरदस्ती खड़ा किया था। हज़रत थानवी फरमाने लगे हज़रत मौलाना हुसैन अहमद साहब आज जो मैंने आपके पीछे नमाज पढ़ी है, मैं हल्फिया कहता हूँ कि इस नमाज के पढ़ने के बाद अब मुझे इस बात की उम्मीद हो गई है कि इस नमाज के तुफेल अल्लाह मेरी ज़िंदगी की सारी नमाजें कबूल कर ले। ये हैं हमारे अकाबर, उलाएक आबाई फजेनी बिमिस्लिहिम इज़ा जमअतना या जरीरुल मजामेउ, ए जरीर ये थे मेरे आबाओ अजदाद, ऐसे अगर कहीं हैं तो लाके तो दिखाओ। राह सलूक के रास्ते में रुकावट है हैसियत बनाना, अपने आप को कुछ समझना, अपना मर्तबा बनाना, अपने आप को जी मर्तबा समझना, ये सबसे बड़ी रुकावट है। और इसी रुकावट की वजह से शैतान महरूम हुआ। फिरौन ने कहा अना रब्बुकुमुल अअला फअखदहुल्लाहु नकालल आखिरति वल उला
اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى। अल्लाह ताला ने फिरौन का वो बोल जो अल्लाह को ना पसंद आया वो जिक्र किया, अना रब्बुकुमुल अअला, मैं हूं सबसे बड़ा रब। जब उसने ये कहा तो अल्लाह को ये बोल बहुत बुरा लगा, लेकिन इतना बुरा नहीं लगा। अल्लाह ने दो नबी भेज दिए और उन दोनों को कहा जाके समझाओ ये गलत कह रहा है, इसको जाके समझाओ ये गलत कह रहा है। इज़हबा इला फिरौन इन्नहु तगा, मूसा हारून जाओ जाके फिरौन को समझाओ। वकूला लहू कौलन लय्यिनन लअल्लहु यतज़क्करु औ यख्शा, लेकिन ए मूसा ए हारून, उसने जुर्म किया है लेकिन बात नरमी से करना, शायद उसकी समझ में आ जाए। ये उसको कह रहे हैं जिसने कहा है अना रब्बुकुमुल अअला, सबसे बड़ा रब मैं हूं। अब इस तरफ आइए, अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम को बनाया, सारे फरिश्तों से फरमाया, सारे फरिश्तों से फरमाया उस्जुदु ले आदम, आदम अलैहि सलाम को सजदा करो। इस सजदे से मुराद इबादत वाला सजदा नहीं, इस सजदे से मुराद सजदे तहियत है। ये उस जमा, चूंकि इस्लाम तो आया नहीं अभी तक, इस सजदे से मुराद सलाम है, सलामी वाला सजदा। ये पिछली शरीयतों में जायज था, हमारी शरीयतों में नाजायज है। चुनाचे सारे फरिश्ते सजदे में गिर गए, अल्लाह का हुक्म आया और सजदे में गिर गए, शैतान नहीं गिरा। अल्लाह ताला ने फरमाया तुमने क्यों नहीं सजदा किया। अब आप सुनिए, कहने लगा अना खैरुम मिन्हु, उसने भी अना कहा था, इसने भी अना कहा, लेकिन उसका लहजा और है, इसका लहजा और है, उसके लहजे में भी तकब्बुर है लेकिन इसके लहजे में और ज्यादा तकब्बुर है। कह रहा है अना खैरुम मिन्हु, इसको करूं सजदा, इसको। खलक्तनी मिन नारिन व खलक्तहू मिन तीन, मुझे तो आपने आग से बनाया, इसको आपने मिट्टी से बनाया, इसको सजदा करूं, मैं इससे बेहतर हूं, मैं क्यों सजदा करूं। तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील और हजरत मीकाईल को भेजकर ये नहीं फरमाया जाओ जाके इबलीस को समझाओ कि वो गलत कह रहा है और इससे नरमी से बात करना, शायद उसकी समझ में आ जाए। अल्लाह ने ये नहीं किया, बल्कि फरमाया उखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम, मेरे दरबार में इसकी गुंजाइश नहीं है, निकल जाए यहां से, निकल जाए यहां से, यहाँ इसकी गुंजाइश नहीं है कि कोई अपने को औरों से आला और बरतर समझे, निकल जा यहाँ से। इन्ना अलैका लानती, इन्ना अलैका लानत इला यौमिद्दीन, क़यामत तक तुझ पर मेरी लानत बरसती रहेगी। इतनी बड़ी सजा जो मिली वो किस पे, ये कहने पे कि मैं इससे भला हूँ, मैं इससे बेहतर हूँ। अब बताइए ये मर्ज किस में नहीं है, अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ, मैं इससे बड़ा आलिम हूँ, मैं इससे बड़ा खतीब हूँ, मैं इससे बड़ा कुर्बानी वाला हूँ, मैं इससे ज़्यादा पुराना हूँ, मैं इससे ज़्यादा नेक हूँ, मैं इससे ज़्यादा पहले का बैत हुआ हुआ हूँ, मैं तो खलीफा भी हूँ, ये तो अभी सालिक है। अना खैरुम मिन्हु, ये रुकावट है, इसकी अल्लाह के दरबार में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, अल्लाह ने बिल्कुल मोहलत ही नहीं दी ऐसे शख्स को जो औरों पे अपनी बरतरी साबित करता हो, औरों में अपनी हैसियत बनाता हो, औरों से अपने आप को अफजल और बरतर समझता हो। अल्लाह पाक के दरबार में इसकी गुंजाइश ही नहीं। अल्लाह ये चाहते हैं कि बंदा अपने आप को कुछ भी न समझे, मैं कुछ नहीं मेरा कुछ नहीं, मैं कुछ नहीं मेरा कुछ नहीं। हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त था तो हज़रत अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उनके आखिरी अय्याम मुल्तान में गुजरे, आज हम मुल्तान में बैठे हैं। वो उम्मत के सबसे बड़े खतीब थे, उर्दू ज़बान में उम्मत के सबसे बड़े खतीब थे, ऐसा खतीब ना उनसे पहले गुजरा ना उनके बाद आया, उर्दू ज़बान में इतने बड़े वो खतीब थे। वो आए हज़रत मौलाना इलियास साहब की इयादत के लिए तो मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया शाह जी
अगर आप मेरे काम में आ जाते तो मेरी मौत आसान हो जाती। मैं बड़े दर्द और कर्ब में हूँ कि मेरे बाद इस काम का क्या बनेगा। तो हज़रत शाह जी फरमाने लगे, हज़रत ज़िंदगी तो मेरी कहीं और लग गई, अब तो मुझ में कुछ रहा ही नहीं, अब आप मुझसे क्या चाहते हैं, मुझ में है ही नहीं कुछ, अब तो मुझसे कुछ हो ही नहीं सकता, बूढ़ा आदमी क्या करेगा। तो मौलाना इलियास साहब फरमाने लगे, शाह जी असल में आदमी काम वाला उसी वक्त बनता है जब अपने आप को कहे कि मैं काम वाला नहीं हूं। काम वाला बनता ही उस वक्त है। असल में आदमी काम वाला उसी वक्त बनता है जब कहे कि मुझसे कुछ नहीं होता। जब तक कहता है कि मैं यूं कर देता हूं, मैं वूं कर देता हूं, तब तक वो निकम्मा है, बेकार है। हमारे एक बुजुर्ग थे, मुझे उन्होंने खुद सुनाया, कहा हम गए हजरत अमीर शरीयत सैयद अल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की इयादत के लिए इनके आखिरी जमाने में। शाह साहब गए मौलाना इलियास साहब के आखिरी जमाने में, और हमारे जो बुजुर्ग थे सिंध के तबलीग के अमीर थे हाचन साहब, उन्होंने मुझे खुद सुनाया। फरमाने लगे, हम रायगंज से आ रहे थे तो रास्ते में हमने कहा चलो अताला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत करते चलें। फरमाने लगे, जब मैं उनकी ज़ियारत के लिए हम हाजिर हुए तो फरमाने लगे कैसे आए हो, उनकी आवाज़ बड़ी रोकदत, कैसे आए हो। कहा जी ज़ियारत के लिए। कहाँ से आ रहे हो? रायगंज से। हाँ, तुम्हारे बड़ों ने तुम्हें यही सिखाया है। फिर फरमाने लगे, अल्लाह का शुक्र है मैंने दुनिया को कलमा पढ़ाया, हजारों लोगों को कलमा पढ़ाया, लेकिन मैंने खुद कलमा मौलाना इलियास साहब के आखिरी उम्र में हाथ पे पढ़ा। यानी वो जो मौलाना इलियास साहब ने बात फरमाई ना उनसे कि असल में आदमी काम वाला उस वक्त बनता है जब यूं कहे कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता। असल में काम वाला तो उस वक्त बनता है। इसको हजरत अताला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ताबीर कर रहे हैं कि इससे पहले तो मैंने कलमा भी पढ़ा हुआ नहीं था, माज़ल्लाह, मैंने तो कलमा मौलाना इलियास साहब के हाथ पे पढ़ा। मैंने हजारों को कलमा पढ़ाया लेकिन मैंने खुद कलमा मौलाना इलियास साहब के हाथ पे पढ़ा। इसलिए भाइयों, ये चोर अंदर से निकालना पड़ेगा, फिर मिलेगा अल्लाह। تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا। अल्लाह ताला फरमाते हैं आखिरत सिर्फ उनको दी जाती है जो दुनिया में बड़ा बनना नहीं चाहते, जो दुनिया में बड़ा बनना नहीं चाहते। उलूवन फिल अर्द वला फसादा। उलूवन का तस्करा पहले किया, फसादन का तस्करा बाद में किया, इसमें कोई हिकमत है, यूं ही नहीं बताया, बल्कि इससे इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि जहां ऐसे लोग हों जो बड़ा बनना चाहते हों वहां जरूर फसाद होता है। जिस दफ्तर में कुछ लोग चाहते हो कि मैं बड़ा बन जाऊं वहां फसाद होगा, जिस घर में कुछ लोग चाहें कि मैं बड़ा बन जाऊं वहाँ फसाद होगा, जिस मदरसे में कुछ लोग चाहें कि हम बड़े बन जाएं फसाद होगा, जिस मरकज में कुछ लोग हों जो बड़ा बनना चाहें वहाँ फसाद होगा। تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين। अल्लाह ताला फरमाते हैं आखिरत नहीं मिलेगी उनको जो दुनिया में बड़ा बनना चाहते हैं, जो दुनिया में रुतबा चाहते हैं, जो दुनिया में अपने आप को औरों से बड़ा समझ के चलते हैं और फिर फसाद का बायस बनते हैं। आखिरत तो मिलती है परहेजगारों को। आखिरत तो किसको मिलती है? अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ईमान वालों की कई सिफात बयान की है मुख्तलिफ जगहों पे। एक जगह पे ईमान वालों की सिफात बयान की है ईमान वाला कहकर नहीं बल्कि रहमान के बंदे कहकर। अल्मोमिनून ये कहकर आगे सिफात बताएं, ऐसे ही फरमाया बल्कि फरमाया वइबादुर रहमान, रहमान के बंदे। उलमा समझते हैं इजाफत की वजह से तख़सीस पैदा हो जाती है, इजाफत की वजह से मुजाफ की शान बढ़ जाती है, मुजाफ में तख़सीस आ जाती है,
मुजाफ की अजमत को चार चांद लग जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं व इबादुर रहमान, वो बंदे जो किसी ऐरे गैरे के नहीं है, रहमान के बंदे हैं। जब रहमान मुजाफिले बन गया तो बताइए इबाद की वैल्यू कितनी बढ़ गई, उनकी अजमत कितनी बढ़ गई। अल्लाह उनकी अजमत को बढ़ाते हुए उनकी सिफात को बताते हैं व इबादुर रहमान الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما। रहमान के बंदे, उनकी पहली सिफत के वो जमीन पे झुक के चलते हैं, अकड़ के नहीं चलते, झुक के चलते हैं। कोई उनको बहस मुबाहसे में उलझाने लगे और उनको सही गलत के, सही गलत की बहस में उलझाने लगे और उनको नीचा दिखाने लगे तो वो ये नहीं कहते कि नहीं नहीं हम ही सही हैं तुम गलत हो, बल्कि वो सलाम करके आगे चले जाते हैं। ये बात पहले बताई, फिर फरमाया वल्लदीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, सुज्जदन व क़ियामा, वो हैं जो सारी रात सजदे में, सारी रात क़याम में गुजारते हैं। अब तरतीब बज़ाहिर ये बनती है कि वल्लदीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, ये पहले होता और खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, ये बाद में होता और यमशून अलल अर्द होना, ये और बाद में होता। इसलिए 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 कि मुश्किल सवाल पहले होना चाहिए, मुश्किल सवाल पहले होना चाहिए, मुश्किल सवाल पहले होना चाहिए। हल तो करना चाहिए आसान सवाल, लेकिन मुश्किल चीज पहले बताई जाती है ना, मुश्किल चीज पहले बताई जाती है। और ज्यादा महबूब अमल पहले जिक्र किया जाता है, मुझे इस शख्स से मोहब्बत है इसलिए कि मेरा बड़ा फरमाबरदार है, बड़ा फरमाबरदार है। तो अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों की सिफात को बताते हुए पहले ये नहीं बता रहे सारी रात सजदे, सारी रात क़याम में। अल्लाह कहते हैं ये बातें भी इनकी अच्छी हैं लेकिन ये इतनी अच्छी नहीं है, ये भी अच्छी हैं लेकिन इनसे ज़्यादा अच्छी ये हैं कि ये ज़मीन पे झुक के चलते हैं। अल्लाह अकबर, इनकी ये बात मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए पहले उसका तस्करा किया। जब किसी की खूबियाँ जिक्र की जाती है ना, पहले उसकी बड़ी खूबी जिक्र की जाती है ना, फिर छोटी छोटी खूबियाँ जिक्र की जाती हैं। وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا। रहमान के बंदे वो हैं जो झुक के चलते हैं, किसी से उलझते नहीं, सबको सलाम करते हुए बगैर सताए हुए आगे गुजर जाते हैं और रातों को भी खड़े रहते हैं, सजदे में गुजार देते हैं। अल्लाह को तवाज़ो इतनी पसंद है, अकड़ इतनी ना पसंद है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने अपने नबी की मेराज का वाक्या जिक्र किया है। मेराज ऐसा मोजज़ा है जो हमारे नबी के अलावा किसी नबी को नहीं मिला। मेराज एक ऐसा मोजज़ा है जो हमारे नबी के अलावा किसी को नहीं मिला। आरजू तो बहुत सोने की लेकिन मिला किसी को नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम की भी आरजू थी, अरनी अंदर इलैक, अल्लाह मियाँ एक दफ़ा एक झलक दीदार करा दीजिए। तो अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया ला तस्तती, साबुन जिद्दन मुश्किल है बहुत, असीर जिद्दन बहुत मुश्किल है, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया। ऐसी झड़की दी कि आप खुद अंदाजा लगाए। उन्होंने कहा अरनी अंदर इलैक, ए अल्लाह मुझे दिखाएं ताकि मैं आपको देखूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया लन तरानी, हरगिज़ नहीं देख सकते, ला तरा नहीं देखोगे, लन तरानी हरगिज़ नहीं देख सकते, वलाकिन अंदर इलल जबल,
लेकिन चूंकि आप बहुत लाडले हैं इसलिए हम आपकी बात का इनकार भी नहीं करते हैं, लेकिन एक दफा आपको चेक कर लेते हैं कि आप देख सकते हैं कि नहीं देख सकते हैं, आप खुद ही देख लें। वलाकिन انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني, ऐसे ए मूसा ऐसे कर लेते हैं, मैं अपने नूर की तजल्ली डालूंगा पहाड़ पे, अगर वो पहाड़ बर्दाश्त कर ले तो फिर शायद आप भी बर्दाश्त कर लें। उनका हाँ ये बात ठीक है, समझ में आ रही है। चुनाचे फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल जअलहु दक्का वखर मूसा सैका, अल्लाह ताला की जब एक तजल्ली कोहे तूर पे पड़ी तो कोहे तूर रेजा रेजा हो गया और हजरत मूसा बेहोश होकर गिर गए, और जब होश में आए फलम्मा अफाफा, जब होश में आए कहने लगे तुत इलैक, अल्लाह मियाँ माफी दे दे, बड़ी चीज मांग ली थी, माफ कर दे, अब नहीं मांगूंगा। अब आप आइए अपनी सरकार की तरफ, मेरे नबी के क्या कहने, सरकार के क्या कहने। ताइफ तशरीफ ले गए, ताइफ तशरीफ ले गए, एक महीने का सफर, मार खा खा के लहू लहा हो के बेहोश हो के जख्मी होकर खाली खुली वापस आ गए, किसी ने भी साथ नहीं दिया, किसी कमबख्त ने तसल्ली भी नहीं दी कि भाई आप घबराएं नहीं, लोगों ने आपके साथ अच्छा नहीं किया, चला हम आपके साथ हैं, किसी ने तसल्ली का बोल भी नहीं बोला। इसी तरह मायूस मायूस परेशान परेशान वापस आ गए, और उन्हीं अयाम की बात है जब ताइफ से वापस आए तो एक दिन बैतुल्ला शरीफ में आप लेटे हुए हैं, रात का वक्त है, बैतुल्ला शरीफ में लेटे हुए हैं, हजरत जिब्रील आए और आके नींद से जगाया और आके जगा के कहा या रसूलल्लाह अल्लाह आपसे मिलना चाहता है, अल्लाह अपना आप आपको दिखाना चाहता है, अल्लाह आपको दीदार कराना चाहता है, तैयारी कीजिए। का क्या करें, तो आपको बिठाया, आपका सीना चाक किया और अंदर से दिल निकाला, उसको जमजम से धोया और उसमें नूर को भरा और फिर सीने को सी लिया और फिर जमजम से आपको वजू कराया, फिर बुर्राक पे बिठाया और बुर्राक पे बिठा के पलक झपक के बराबर वक्त में आपको मस्जिद अक्सा पहुंचाया। जब मस्जिद अक्सा पहुंचे तो एक बहुत बड़ा जन्मे गफीर वहां जमा था, तो मूसा अलैहि सलाम हज़रत जिब्रील अलैहि सलाम से पूछने लगे जिब्रील ये इतने सारे लोग कौन हैं, कहा या रसूलल्लाह आज अल्लाह ने आदम अलैहि सलाम से लेके ईसा अलैहि सलाम तक सारे नबियों को मस्जिद अक्सा में इकट्ठा किया है ताकि आप इमाम बने, ये आपके पीछे नमाज पढ़ने की सआदत हासिल करें। नाम नबियों के बेशक बड़े हैं, अजमतों के नगीने जड़े हैं, मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले से आए हुए। नाम नबियों के बेशक बड़े हैं, अजमतों के नगीने जड़े हैं, अजमतों के नगीने जड़े हैं, मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं, मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले से आए हुए हैं। आए तो बहुत पहले थे लेकिन वो पीछे हैं, बाद वाला सबसे आगे निकल गया, सबको नमाज पढ़ा दी, फिर वहां से बुराक भी वहीं रह गया, बुराक वहीं रह गया, फिर वहां से हुजूर और जिब्रील चढ़ रहे चढ़ रहे चढ़ रहे चढ़ रहे पहले आसमान पे, बाबा आदम मरहबन मरहबन बिल इब्न सालेह वन नबी सालेह, मरहबा नेक बेटा और नेक नबी आ गया। आदम अलैहि सलाम से मुलाकात, खड़े हो गए, इस्तकबाल किया, दूसरे आसमान पे पहुंचे हजरत ईसा अलैहि सलाम और यहया अलैहि सलाम, ये दोनों आपस में खालाजाद भाई हैं, खालाजाद भाई हैं, इन दोनों ने खड़े होकर इस्तकबाल किया, मरहबन बिन नबी सालेह वल अख सालेह, मरहबा नेक भाई और नेक नबी आ गया, इस्तकबाल किया। तीसरे आसमान पे हजरत इदरीस अलैहि सलाम,
हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मरहबन बिल नबी सालेह वल अख सालेह, मरहबा खुशामदीद, नेक नबी आ गया और नेक भाई आ गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, अब अलैहिस्सलाम इस मुलाकात की रूदात यूँ सुनाते हैं, आप फरमाते हैं, जब मैंने हज़रत यूसुफ को देखा ना, लक़द उतिय शत्र अल हुस्न, वो इतने हसीन थे कि ऐसे लग रहा था कि जैसे सारी दुनिया में जितना हुस्न अल्लाह ने दिया है उसका आधा अकेले हज़रत यूसुफ को मिला, बाकी आधा सारी दुनिया में तकसीम हुआ। दुनिया में कितने हसीन हैं, कितने मर गए, कितने हैं, कितने हसीन आएंगे, इन सारे हसीनों का हुस्न अगर इकट्ठा किया जाए तो वो एक आधा है, अकेले हजरत यूसुफ को इन सब जितना आधा मिला है, इतने हसीन थे। मगर इस पर एक सवाल पैदा होता है कि फिर यूसुफ अलैहि सलाम तो हमारे नबी से भी ज्यादा हसीन हुए भाई, जब आधा अकेले इनको मिला आधा बाकियों को मिला तो हुस्न तो खत्म हो गया, तो हुजूर तो आम लोगों में आ गए, तो आप अलैहिस्सलाम का भी हुस्न आम लोगों जितना हुआ, यूसुफ अलैहिस्सलाम तो उनसे बहुत ज्यादा हसीन हुए। जबकि अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा की बात इसके मुतजाद है, अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा की बात इसकी नफी कर रही है। चुनाचे अम्मा आयशा एक दफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देख के फरमाने लगी, लवामी सुलेखा लौ रईन जबीनहु लआसरन बिलक़त्अल क़ुलूब अला यदी। उन औरतों ने जिन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे को देख कर बजाय हाथों पर छुरी, बजाय फलों पे छुरी चलाने के अपने हाथों पे छुरी चला दी, अगर वो औरतें आपको देख लेती ना तो हाथों पे नहीं अपने दिलों पे छुरी चला लेती। तो अम्मा आयशा की बात से मालूम होता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा हसीन थे हमारे नबी, जबकि आप अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं आधा हुस्न अकेले हजरत यूसुफ को मिला, आधा हुस्न सारी दुनिया के इंसानों को मिला। तो हमारे उलमा की कब्रों पे अल्लाह करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, उन्होंने उसका जवाब दिया, वो फरमाते हैं असल में अल्लाह ने एक हुस्न थोड़ी बनाया था, अल्लाह ने दो हुस्न बनाए थे, एक हुस्न के दो हिस्से किए, आधा हजरत यूसुफ को दिया, आधा सारी दुनिया के हसीनों को दिया, और वो जो दूसरा था ना वो सारे का सारा अकेले हजरत मोहम्मद को दे दिया। وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء। मेरे आका तुझसे ज्यादा हसीन किसी आंख ने नहीं देखा, आपसे ज्यादा जमाल वाला किसी माँ ने नहीं जाना, और मैंने बहुत तलाश किया, मैंने बहुत ढूंढा, मैंने बड़ी तहकीक की, लेकिन मुझे आप में कोई नक्स और ऐब नजर नहीं आया, मैं समझ गया कि मेरे रब ने आपको बेऐब बनाया है। खुलक्त मुबर्रन मिन कुल ऐब, अल्लाह ने आपको बेऐब बनाया है, जैसे अल्लाह बेऐब है हमारे नबी भी बेऐब है। चौथे आसमान पे पहुंचे, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, मरहबन बिन नबी सालेह वल अख सालेह, मरहबा खुशामदीद, नेक भाई आ गया और नेक नबी आ गया। पांचवें आसमान पे पहुंचे तो हजरत हारून खड़े हुए थे, उन्होंने भी खुशामदीद कहा। छठे पे पहुंचे, हजरत मूसा खड़े हुए थे, उन्होंने भी खुशामदीद कहा। सातवें पे पहुंचे तो एक बैतुल्ला नुमा एक घर था, जैसे दुनिया में बैतुल्ला है ना, एक ऐसा ही सातवें आसमान पे एक बैतुल्ला है, रश लगा हुआ है, तवाफ पे तवाफ हो रहे हैं, और वो जो बड़े मियाँ हैं वो बैतुल्ला को टेक लगा के बैठे हुए हैं और घुटनों को उन्होंने उठाया हुआ है, जैसे यूं देहातों में यूं बैठते ना, यूं अपने बाजुओं को घुटनों के साथ जोड़ के यूं यूं बैठे हुए हैं। तो बड़े मियाँ यूं बैठे हुए और खड़े भी नहीं हुए, अल्लाह के महबूब को देख के खड़े भी नहीं हुए, बैठे बैठे ही कहा मरहबन बिल इब्न सालेह वन नबी सालेह, खुशामदेद, नेक बेटा आ गया और नेक भाई आ गया। हज़रत जिब्रील ने कहा या रसूलल्लाह ये कौन है, बड़े मियाँ उठ ही नहीं रहे, मिल ही नहीं रहे। कहा आप आगे बढ़ के इनसे मिलें, इसलिए कि ये आपके अब्बा हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह हैं। मुलाकात हुई, अब आगे परवाज हुई, सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचे। सिदरतुल मुंतहा, मुंतहा का माना एंड, दी एंड, क्या मतलब एंड, आगे कोई मखलूक नहीं जा सकती, आगे कोई मखलूक नहीं जा सकती। जब सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचे
तो हज़रत जबरील कहने लगे, या रसूलल्लाह हमारी तो यहाँ पे बस है, हम आगे नहीं बढ़ सकते, ये हमारा बॉर्डर है, यहाँ से कोई फरिश्ता, कोई मुकर्रब, कोई बड़े से बड़ा आगे नहीं बढ़ सकता, आगे आप ही को जेब देता है, आप आगे जाएं, मैं अगर बाल बराबर भी आगे बढ़ जाऊं तो जल के राख हो जाऊं। चनाचे हमारे सरकार वहां से भी आगे बढ़ते चले गए, यहां तक के अर्श पे पहुंचे और आगे बढ़े, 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 इतना आगे बढ़े, सुम्मदना फतदल्ला फकान काब कौसैन औ अदना फऊहा इला अब्दिही मा औहा मा कदबल फुआद मा रा वला सारे फासले खत्म हो गए, अल्लाह और नबी आमने सामने हो गए। फकान काब कौसैन औ अदना। अरब के यहां रवाज ये था कि जब आपस की लड़ाइयां खत्म करते थे ना तो एक कमान रखते थे अरब, कमान, तो कमान को कमान के साथ टच करते थे, यूं मिलाते थे। अब जब कमान कमान के साथ मिल जाती थी तो समझते थे कि अब दूरियां सारी खत्म हो गई। अल्लाह कहते हैं जब अरब कमान कमान के साथ मिलाते हैं तो जितनी वो करीब हो जाते हैं ना, मेरा महबूब भी मेरे इतना करीब हो गया था। फकान काब कौसैन औ अदना। बल्कि अल्लाह कहते हैं कमानों में भी कुछ फसल होता है, मुझ में मेरे नबी में इतना भी फसल नहीं रहा, औ अदना, इससे भी ज्यादा करीब। अब ये वाकया है, फिर अल्लाह ताला ने इस वाकये की कुछ झलकियां कुरान में भी दी, इस वाकये की कुछ झलकियां, इस वाक़े की कुछ झलकियाँ कुरान में भी दीं। मुफस्सरीन ने उसकी तफसील बयान की, अल्लाह ने उसकी झलकियाँ दीं, और उन झलकियों को बताते हुए, उन इशारों को देते हुए अल्लाह ताला ने अपने नबी की ला तादाद सिफात में से सिर्फ एक सिफत का इंतखाब किया। अजीब नुक्ता है ये, हमारे नबी रसूल भी हैं, हमारे नबी नबी भी हैं, हमारे नबी हबीब भी हैं, हमारे नबी महबूब भी हैं, हमारे नबी मुजम्मिल भी हैं, हमारे नबी मुद्दसर भी हैं, हमारे नबी शाहिद भी हैं, हमारे नबी मुबशर भी हैं, हमारे नबी मुंदर भी हैं, हमारे नबी नज़ीर भी हैं, हमारे नबी माही भी हैं, हमारे नबी आकिब भी हैं, हमारे नबी खातमुन नबीयीन भी हैं, हमारे नबी सैयदुल मुरसलीन भी हैं, लाता सिफात के हामिल हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उन तमाम सिफात में से इस किस्से में जिक्र करने के लिए सिर्फ एक सिफत का इंतखाब किया, ये बताने के लिए कि अगर तुम भी अपने अंदर ये सिफात पैदा कर लो तो तुम्हें भी अल्लाह का कुर्ब मिल सकता है। वो सिफत क्या है, अल्लाह ताला फरमाते हैं सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौ लहू लिनुरियहू मिन आयातिना। पाक है वो ज़ात जो शाहिद को नहीं, मुबशर को नहीं, मुजम्मिल को नहीं, मुद्दसर को नहीं, और नज़ीर को नहीं, और मोहम्मद को नहीं, और अहमद को नहीं, और आकिब को नहीं, और माही को नहीं, और रसूल को नहीं, और नबी को नहीं, और हबीब को नहीं, और महबूब को नहीं। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को आसमानों में ले गया। किसको ले गया, किसको ले गया, हमारे नबी की लातादाद सिफात में से इसी सिफत के इंतखाब की क्या वजह है, अल्लाह को ये इतनी पसंद है कि सातों हुजूर के उरूज का है, और सिफत जिक्र कर रहे हैं अब्दियत की। इससे पता चलता है कि अब्दियत और उरूज का बड़ा जोड़ है, जो अब्द बनेगा वो चढ़ेगा, जो अब्द नहीं बनेगा वो नहीं चढ़ेगा, जो अपने आप को गिराएगा अल्लाह उसी को उठाएगा, जो अपने आप को मिटाएगा अल्लाह उसी को उठाएगा, और जो अपने आप को उठाएगा अल्लाह उसे मिटा देगा। फिरौन ने अपने आप को उठाया, अल्लाह ने मिटा दिया, शैतान ने अपने आप को उठाया, अल्लाह ने मिटा दिया उसे। इस सालकीन के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है, ये पहले जिक्र करनी चाहिए थी, लेकिन चूंकि मुश्किल है ना इसलिए बाद में जिक्र किए।
जिस सालिक के दिल में दुनिया में कुछ बनने का जज्बा है वो अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता। अल्लाह तक वही पहुंचेगा जो अपने आप को मिटाएगा। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार बनता है। कुछ नहीं हूं किसी काम का नहीं हूं, जो हरे नाकाबिल हूं किसी काम का नहीं है। ये चीज हमारे अकाबर की जिंदगी में सबसे ज्यादा निमाया है। हज़रत रायपुरी रहमतुल्लाह ने शाह अब्दुल कादिर कुतुबुल इरशाद शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह ने के बारे में हजरत मौलाना मंजूर मोहम्मद मंजूर नोमानी रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं, मैंने अपने शेख के पास, ये मौलाना मंजूर नोमानी के भी शेख हैं, सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी के भी शेख हैं और हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी के भी शेख हैं और तो और मेरे शेख हजरत हाजी अब्दुल वहाब साहब के भी शेख, ये हमारे हाई साहब के भी शेख जिनके मुरीद ऐसे वो शेख क्या होंगे बताओ। मौलाना मंजूर नोमानी फरमाते हैं, मैंने अपने शेख के पास ज्यादा करामतें नहीं देखी, देखी लेकिन कम। मैंने सबसे ज्यादा जो चीज अपने शेख में देखी कि उनके यहां अना का नामो निशान भी नहीं था। किसका नामो निशान नहीं था? किसका नामो निशान नहीं था? हम भी कुछ हैं, नामो निशान भी नहीं था। कोई मसला पूछता तो फरमाते भाई ये तो मुफ्ती साहब बैठे हैं इनसे पूछो। कोई मार्फत की कोई बात पूछता तो कहते भाई मैं देहाती आदमी जट आदमी मुझसे क्या पूछते, किसी बड़े अल्लाह वाले से जाके पूछो, किसी आरिफ से जाके पूछो, मुझे क्या आता है। और कभी ये नहीं सोचते थे कि मेरे पीछे पीछे फिरने वाले इतने बड़े बड़े उलमा क्या कहेंगे, यार हमारा शेख इतना जाहिल है, कभी नहीं सोचते थे। और कहते थे अगर मुझसे कोई बजन होता है तो हो जाए, बात तो वही करूंगा ना जो हकीकत है, मैं खामखा क्यों अपने आप को बुजुर्ग बना के पेश करूं कि लोग मुझसे बेहत हों, भाई मैं तो ऐसे ही हूं बस, बात वाजे। ये हमारे अकाबर का तुर्रे इम्तियाज है अपने आप को मिटाना। आखिरी उम्र में, आखिरी उम्र में जब डॉक्टरों ने अब निकलने से मना कर दिया था तो अब पिंडी वालों में और लाहौर वालों में आपस में बहस मुबासा शुरू हो गया, तनाफुस शुरू हो गया, तनाफुस। वो कहें हजरत हमारे पास रहा अब क्याम इख्तियार फरमा लें, पिंडी वाले कहें कि हमारे पास क्याम इख्तियार फरमा लें। पिंडी के जो तबलीग के पूरे पाकिस्तान के जो तबलीग के सबसे पहले अमीर थे शफी कुरैशी साहब, उनका इसरार था कि हजरत हमारे पास ठहरें। इस्लामाबाद का इलाका है, अफसरान ये वो सारे यहाँ हैं, यहाँ ज़्यादा इस्तेफादा होगा लोगों को। उन्होंने कहा नहीं है तो लाहौर में होने चाहिए। अब लाहौर वाले कहें इधर, पिंडी वाले कहें इधर। हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने सुबह दोनों फरीकों को बुलाया और लाहौर वाले पिंडी वाले दोनों को बुलाया और फरमाया भाई तुम जो मुझे घसीट रहे हो ना, वो कह रहे इधर जाए, वो उधर, वो कह रहे उधर जाए, तो भाई बात यह है कि मैं एक तो मालदार नहीं हूँ, गरीब आदमी हूँ, दूसरी बात यह कि पढ़ा लिखा भी ज़्यादा नहीं हूँ, बस थोड़ा सा पढ़ा है, जो पढ़ा वो भी भूल गया हूँ, अब मुझ में और जाहिल में कोई फ़र्क नहीं है और ना ही मैं साहिब करामात हूँ। तो आप लोग खाम खा क्यों आपस में वो कह रहे हैं मेरे पास है, मुझ में है क्या जो आप लोग मुझे इधर उधर खींचना चाह रहे हैं। बस इतनी सी बात है, मैंने चंद दिन सिर्फ अल्लाह अल्लाह किया है और तो कोई बात नहीं, मेरे अंदर कोई खूबी नहीं है मेरे अंदर। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं कसम खाता हूं कि मैंने जिंदगी में कभी किसी काफिर से भी अपने आप को बेहतर नहीं समझा, कसम खाता हूं। और हजरत मदनी के तो क्या कहें, हजरत मदनी की सवाने, हजरत मदनी के वाकयात जरूर पढ़ा करें, हजरत मदनी के वाकयात, हजरत रायपुरी के वाकयात ये सालिकीन जरूर पढ़ें और हजरत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब इन तीन मशाइख के वाकयात जरूर पढ़ें, हजरत थानवी के वाकयात भी पढ़ें।
हज़रत मदनी तो अजीब थे, एक शेर बहुत पढ़ते थे, यदुन नास बी खैरन व इन्नी लशर्रुन नास इल्लम याफ़ुअन्नी, लोग तो मुझे सबसे अच्छा समझते हैं हालांकि मैं सबसे बुरा हूँ। और हज़रत मदनी दुआ करते थे, ए अल्लाह लोगों के दिलों से मेरी अकीदत ख़त्म कर दे, इनके दिल मुझसे फेर दे। ये दुआ हमें नहीं करनी चाहिए कभी भी, ये उन्हीं को जस्ती थी, ये दुआ करते थे, हालांकि लोग मेरे पीछे क्यों आते हैं, मैं नहीं हूं कुछ, मेरी कोई हैसियत नहीं है, ये क्यों मेरे पीछे आते हैं, इनके दिल मुझसे फेर दे। मेरे दोस्तों अगर ये अन्ना न निकाली तो जिंदगी गर्दन लटका के मराकबे करते करते गुजर जाएगी, अल्लाह नहीं मिलेगा। और ये मौत पे पता चलेगा कि नहीं मिला, उस सब पता चलना ये खसारा है, ये नाकामी है। इसलिए अभी अगर हम और आप अपने आप को औरों से अफजल और बरतर समझते हैं और अपनी हैसियत बनाना चाहते हैं, दुनिया में कोई रुतबा और बड़ा बनना चाहते हैं, तो अल्लाह के वास्ते इसको अपने अंदर से निकालें। कुछ नहीं हूं, किसी काम का नहीं हूं, जमीन पे बोझ हूं, कुछ नहीं किसी काम का नहीं, जमीन पे बोझ हूं। हजरत रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह से हजरत मौलाना मंजूर नोमानी ने पूछा, हजरत पहले बुजुर्गों के पास जो बैत करने आता था तो वो इस्तखारे कराते थे और कहते थे सोच के आओ, अच्छी तरह सोच लो, आपके पास जो आता है आप फौरन बैत कर लेते हैं, तो फरमाया मैं इसलिए फौरन बैत कर लेता हूँ शायद इसी की बरकत से बख्शिश हो जाए, अल्लाह ना करेगा इसका अल्लाह ना कबूल हो गया तो मेरी भी बख्शिश हो जाएगी, खुद भी जाएगा मुझे भी ले जाएगा। अल्लामतुद्दहर मुहद्दिसे कबीर मौलाना मोहम्मद यूसुफ बिन नूरी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत शेखुल इस्लाम मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह को ख़त लिखा कि हज़रत आपसे बैत होना चाहता हूँ। हज़रत मदनी ने जवाब में लिखा, अल्लाह की कसम मैं अपने आप से बड़ा शर्मिंदा हूँ, अपने आप से बड़ा शर्मिंदा हूँ, अपने आप से बड़ा शर्मिंदा हूँ और इतने उयूब में मुब्तला हूँ कि मैं बता भी नहीं सकता, इतना अंदर से गंदा हूँ कि बता भी नहीं सकता, बाज़ दफ़ा तो परेशान होकर दिल करता है कहीं जंगल को चला जाऊँ, इतना गंदा हूँ। इतने बड़े बड़े मशाइख के होते हुए आप मेरे जैसे खाली खुली आदमी की तरफ तवज्जो कर रहे हैं, तो मैं दयानतदारी के साथ आपको मशवरा देता हूँ कि आप फलां फलां बुजुर्ग से बेहत हो जाए, दयानतदारी के साथ आपको मशवरा दे रहा हूँ कि आप फलां फलां बुजुर्ग से बेहत हो जाए। ये बुनियादी रुकावट है जिसकी वजह से हम आगे नहीं बढ़ते। अपने अंदर से इस बात को निकाल दें कि मैं कुछ हूँ और मुझे कुछ चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अल्लाह चाहिए। क्या चाहिए, क्या चाहिए, क्या चाहिए, क्या चाहिए, क्या चाहिए, कोई तुझसे कुछ कोई कुछ मांगता है, मैं तुझसे तुझी को खुदा मांगता हूँ, कोई मुझसे पूछे मैं क्या चाहता हूँ, मैं अपने खुदा से खुदा मांगता हूँ, कोई तुझसे कुछ कोई कुछ मांगता है, मैं तुझसे तुझी को खुदा मांगता हूँ, कोई मुझसे पूछे मैं क्या चाहता हूँ, मैं अपने खुदा से खुदा मांगता हूँ, वो हो जाए मेरा मैं हो जाऊँ उसका, यही रात दिन में दुआ मांगता हूँ, न ये चाहता हूँ न वो चाहता हूँ,
मैं अपने खुदा से खुदा मांगता हूँ। एक सालिक का ये जज्बा होना चाहिए। जब ये जज्बा आ गया ना, फिर अल्लाह मिलने में कोई रुकावट नहीं, फिर अल्लाह मिलने में कोई रुकावट, फिर अल्लाह मिलने में कोई रुकावट, फिर अल्लाह के मिलने में कोई रुकावट, फिर अल्लाह तक पहुंचने में कोई रुकावट। हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आ जा, अब तो खलवत हो गई। ये हसरतें रुखसत होती हैं ना, फिर अल्लाह आता है। कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं बनना चाहता हूं, तेरा बंदा बनना चाहता हूं, अपने बंदों में मुझे भी डाल दे। देखें, एक जन्नती आदमी जब जन्नत में जाता है ना, एक जन्नती आदमी जब जन्नत में जाता है तो अल्लाह ताला पता है उसको पहला इनाम क्या देते हैं? पहला इनाम ये देते हैं कि मैं तुझसे राजी हूं। दूसरा इनाम पता क्या देते हैं? या अय्यतुहन नफ्सुल मुत्मइन्ना इरजी इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया। चाह जन्नत में, अल्लाह तेरे से राजी है। आगे कौन सा इनाम? फतखुली फी इबादी वतखुली जन्नती। जाओ मेरे बंदों में दाखिल हो जा और मेरी जन्नत में भी चली जा। कुछ नहीं चाहता हूँ, तेरे बंदों की सफ में खड़ा होना चाहता हूँ, तेरे बंदों की लिस्ट में शामिल होना चाहता हूँ, और कुछ नहीं चाहता। शैतान बड़ा खबीस है। तबलीग में कुर्बानियाँ करवाता है ताकि रोज़ाना वाला बन जाऊँ। सफ़र पे सफ़र, सफ़र पे सफ़र, सात महीने साल, सात महीने साल। अब मरकज़ वालों ने कहा भी बड़ा काम वाला है, इसको करीब करो। अब जब रोज़ाना में आ गया, अब शौक के जी शूरा में आ जाऊंगा। पहले चार महीने लगाए थे अल्लाह की तलाश में, और चलते चलते एकदम जो रुख फिरा और डायरेक्शन तब्दील हुआ तो एकदम शूरा में आने का शौक हो गया। मदरसों में जाते हैं अल्लाह का इल्म पढ़ने के लिए, दुनिया से मुंह मोड़ कर। चार महीने लग गए, दुनिया की मोहब्बत कम हो गई। अब सोचा कि यूनिवर्सिटी में क्या करूंगा, वहां तो लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं, मैं तो मदरसे में पढ़ूंगा, मुझे तो अल्लाह चाहिए। लिहाजा मदरसे में दाखिल हो गया। अब मदरसे की दाल रोटी पे गुजारा कर रहा है। अब बढ़ते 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 अब खतीब बनने का शौक, मुनाजिर बनने का शौक, अल्लामा बनने का शौक, मुहक्किक और मुदक्किक बनने का शौक। निकले थे अल्लाह की तलब में, एकदम शैतान ने बाग से पकड़ के जो डायरेक्शन तब्दील किया तो पता नहीं कहां से कहां निकल गए। और यही वो सालिकीन के साथ करता है। गुनाहों में लत पताए थे किसी शेख की सोहबत में, कि गुनाहों से जिंदगी पाक हो और दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो और दिल में अल्लाह अल्लाह की सदाएं हों। आए थे इस तलब में थे, जब पहला सबक मिला अच्छा हो गया, फिर दूसरा मिला, फिर तीसरा मिला, फिर चौथा मिला, तो अब ख्वाहिश पैदा होगी पता नहीं सोलहवां कब मिलेगा, ताकि खलीफा तो बनूं, उसके बगैर फिर सालिक बनने का क्या फायदा। वलउज़िल्लन्नहुम वलउमन्नियन्नहुम वला तजदु अक्सरहुम शाकिरीन। मैं भी नहीं छोड़ूंगा इन तेरे बंदों को, जिस आदम के, जिस आदम की वजह से तूने मुझे मर्दूत किया है ना, मैं भी इसके बच्चों को नहीं छोड़ूंगा, मैं भी इनको ऐसी पट्टियां पढ़ाऊंगा कि ये तेरे तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। وَلَأُذِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ। ऐसी पट्टियां पढ़ाऊंगा कि ये करीब ही नहीं आएंगे तेरे। फिर कुछ नहीं चाहिए, क्या चाहिए, क्या चाहिए? अल्लाह ये देखना चाहता है बस कि बंदा कहे कि कुछ तलब, कोई मतलूब नहीं। ला इलाह का मतलब सिर्फ ला मस्जूद इल्लल्लाह नहीं है, बल्कि ला मतलूब इल्लल्लाह भी है, ला महबूब इल्लल्लाह भी है। ला महबूब इल्लल्लाह, ला मतलूब इल्लल्लाह,
لا مقصود الا الله لا مسجود الا الله لا مقصود الا الله لا محبوب الا الله لا معبود الا الله لا اله الا الله। ये नहीं कि सिर्फ सजदा तुझे करना है, सजदा नहीं, तलब भी सिर्फ तुझी को करना है, प्यार भी सिर्फ तुझी से करना है, मकसूद भी सिर्फ तुझी को बनाना है। तो ही तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है, हम मोहब्बत में भी तौहीद के काइल हैं फराज, एक ही शख्स को महबूब बना रखा है, सिर्फ एक, दो नहीं। तो भाई अपने अंदर से कुछ बनने का जज्बा निकालेंगे ना, अपने आप को गिराएंगे उठाएंगे, अपने आप को मिटाएंगे चढ़ाएंगे मिटाएंगे। जूतियां सीधी करें साथी, वजू खाना जाके धोएं, बैतुल खाना जाके साफ करें, वजू खाना जाके साफ करें, साथियों की जूतियां अपने रूमाल से साफ करें, पांव धोएं, बिस्तर बिछाएं, झाड़ू फेरे, बर्तन धोएं। अल्लाह यूं ही नहीं किसी को करीब करता। मेरे भाई ने हजरत मौलाना जमशेद साहब से पूछा, मेरे सगे भाई ने, बड़े भाई ने हजरत मौलाना जमशेद साहब से पूछा कि हजरत हमने सुना है कि आपको अल्लाह की ज्यारत हुई है, तो फरमाया ये बातें पूछा नहीं करते हुई है, ये बातें पूछा नहीं करते, बोलो तो सही ना यार, आप बोलते ही नहीं, मैं समझ, पता नहीं सो गए, पता नहीं क्या सफर के थके थके आए, अब सो रहे बेचारे, ये बातें पूछा नहीं करते हुई है। मेरे उस्ताद साहब फरमाते हैं एक दफा रात को 2 बजे मुझे पेशाब की हाजत हुई, तो मैं उठा और बैतुल खला की तरफ जाने लगा, तो एक शख्स को देखा कि उसने आस्तीनें चढ़ाई हुई है, आस्तीनें चढ़ाई हुई है और बैतुल खला सारा पाखाने से भरा हुआ है, पानी ऊपर तक आ गया है और पाखाना उसके ऊपर तैर रहा है, और वो जूते उतार के, पांचे चढ़ा के, आस्तीनें चढ़ा के पाखाने के बीच में खड़ा हुआ है, और बैतुल खला जहां पाखाना जाता है उसमें हाथ डाल के उसको साफ कर रहा है। फरमाते जब करीब हुआ तो देखा तो मौलाना जमशेद साहब थे, तो पहले तो मेरा दिल किया कि करीब होके कहूं कि हजरत ये काम आपका नहीं हमारा है, लेकिन फिर मुझे ख्याल आया कि मेरे उस्ताद ने 2 बजे का वक्त क्यों मुंतखब किया है, छुपाना चाहते हैं, अब अगर मैं जाऊंगा ना तो वो जो चाहते थे उसके खिलाफ हो जाएगा, वो छुपाना चाहते थे अब फाश हो गया, तो इससे उनको तकलीफ होगी, लिहाजा मैं आहिस्ता से दोबारा पीछे आके लेट गया और अपने उस्ताद की इस बात को राज में रखा और उनके दुनिया से जाने के बाद उसको फाश किया। ऊंची जगह पे बैठना कमाल नहीं है, अपने आप को मिटाना गिराना। हमारे नबी के बारे में हदीस में आता है जब आप किसी मजलिस में तशरीफ लाते थे तो सबको फलांग के आगे नहीं आके बैठते थे, जहां जगह मिलती थी वहीं बैठ जाते थे। अबू तालिब हमारे नबी के चचा, सबसे ज्यादा हमारे नबी से प्यार करने वाले, सबसे ज्यादा हमारे नबी की मदद करने वाले, सबसे ज्यादा हमारे नबी का दिफा करने वाले, उनके पास अबू जहल आया कि आप अपने भतीजे को समझाएं, अब अगर आप नहीं समझाएंगे तो फिर आप बीच में नहीं आना, फिर हम जाने तेरा भतीजा जाने, हमारी मजलिसों में आके हमारे बुतों के खिलाफ बातें करता है तो हमें दुख नहीं होगा, हमें तकलीफ नहीं होगी, आप समझाएं इसको, हमारी मजलिसों में मत आया करें, अपना दीन अपने पास रखे और आप उसको समझाएं, अगर वो आपके समझाने से बाज नहीं आता तो आप बीच से हट जाएं, हम खुद ही निमट लेंगे उससे। आप हमारे नबी ने, हजरत अबू तालिब ने आप सलाम को पैगाम भेजा कि आप तशरीफ लाए, हमारे नबी के पास पैगाम गया तो आप आ गए, आप आए तो कुरैश मक्का, सरदारान मक्का बैठे हुए हैं जमघट्टा बना के आपके चचा जान के पास, लेकिन आपके चचा जान के पास एक जगह खाली है एक आदमी के बैठने की। जब आप सलाम दूर से आते हुए अबू जहल को दिखाई दिए
तो अबू जहल एकदम फुतक के जाके हज़रत अबू तालिब के पहलू में बैठ गया कि अगर ये इसके पहलू में बैठ गया तो इस पे भी इसका असर हो जाएगा। अब जगह वो भी हो गई फुल और इधर ये बैठे हुए हैं, तो जब हमारे नबी आए तो आके काफरों की जूतियों में बैठ गए। तवाज़ो लिखने का नाम नहीं है, खाके खाकसार ज़र्रे बे मकदार ना चीज़ और फ़कीर और लाशे और पता नहीं क्या क्या लिखने से नहीं आती। ये दिल के हाल का नाम है। ये किसका नाम है? दिल के हाल का नाम है। हज़रत मदनी फरमाते थे, अल्लाह की कसम मैं तो अपने बड़ों को बदनाम करने वाला हूँ। हज़रत मदनी फरमाते थे, अल्लाह की कसम मैं तो अपने बड़ों को बदनाम करने वाला हूँ। महसूस न हो कि हम कुछ हैं, न औरों को महसूस हो ना हमें महसूस हो। बाद लोग खाम खा तवाज़ो करते हैं, अंदर में ये मफसूल होता है कि लोग कहें यार बड़ा तवाज़ो वाला आदमी है, बड़ी आजजी है यार इसे, माशाल्लाह ऐसे मिलता है कि बस जैसे बिल्कुल झुक जाता है। झुकने का नाम तवाज़ो नहीं है। तवाज़ो अपने आप को कुछ न समझने का, हर एक को अपने से बरतर और अफजल समझने का नाम है। जिसको देखो मेरे से अच्छा है, अगला ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, जो सारे अच्छे बैठे हैं, इनमें सबसे गंदा तो मैं ही हूं। ये है ये अंदर की रुकावट है, अल्लाह तक पहुंचने में बड़ी दीवार है, पहाड़ है। अपने आप को मिटाना है, तसव्वुफ का खुलासा अपने आप को मिटाना है। लोगों ने इसको बिल्कुल उलट कर दिया, तसव्वुफ का मकसद है बड़ा बनना, पीर बनना। तसव्वुफ का मकसद अपने आप को मिटाना है। तसव्वुफ का मकसद क्या है? तसव्वुफ का मकसद क्या है? तसव्वुफ का मकसद क्या है? कुछ नहीं। ये बातनी रुकावट है, और एक बातनी रुकावट अपने दिल में औरों के लिए मेल रखना है। मेल रखना, सालकीन भी दिल में मेल रखते हैं, किसी ने बदतमीज़ी की तो दिल में मेल रखते हैं, किसी ने इकराम नहीं किया तो दिल में मेल रखते हैं, किसी ने बात नहीं मानी तो दिल में मेल रखते हैं, किसी बात में मैं तोतू हो गई तो मेल रखते हैं। ये रुकावट है अल्लाह तक पहुँचने में। يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم। क्यामत के दिन न माल काम आएगा ना बेटा काम आएगा, सिर्फ वो शख्स कामयाब होगा जो अल्लाह के पास ऐसा दिल लेके आए जिस दिल में किसी के लिए मेल हो ही नहीं, सबके लिए साफ, सबके लिए साफ। ये चीज हमने अपने दो बुजुर्गों में देखी, सारे बुजुर्गों में होती है लेकिन बाजू में निमाया होती है ना। सारे सहाबा सिद्दीक हैं लेकिन अबू बकर की सदाकत औरों से बढ़ी हुई है। सारे सहाबा फारूक हैं लेकिन हजरत उमर जरा उनसे फोकियत रखते हैं। सारे सहाबा बाहया हैं लेकिन हजरत उस्मान जरा हया में औरों से बड़े हुए हैं। सारे सहाबा इल्म के पहाड़, इल्म के सुतून हैं लेकिन हजरत अली जरा इल्म में औरों से बड़े हुए। तो हमारे सारे अकाबिर दिल को साफ रखते हैं लेकिन अपने दो बुजुर्गों में इस चीज को बहुत निमाया देखा। एक हजरत मौलाना जाहिर शाह साहब और दूसरे हजरत मौलाना तारिक जमील साहब। इन दो बुजुर्गों के दिलों को औरों के लिए हमेशा हमने साफ देखा। हज़रत मौलाना ज़ाहिर शाह साहब का जब इंतकाल हुआ तो उनके बेटे को उनकी ख्वाब में ज़्यारत हुई। मौलाना ज़ाहिर शाह साहब आप जानते हैं कौन है? ये रायवंड के बड़े बुजुर्गों में से थे, रायवंड के मदरसे के पहले उस्ताद थे और रायवंड के मशवरे के अमीर थे। हज़रत शाह अब्दुल क़ादिर रायपुरी के खलीफा थे, शाह अब्दुल क़ादिर रायपुरी के खलीफा थे। हाई साहब भी उनसे हज़रत हज़रत कह के बात करते थे। हज़रत मौलाना ज़ाहिर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ
तो किस बेटे के ख्वाब में आए तो बेटे ने पूछा, अब्बू अल्लाह ने आपको इतना ऊंचा दर्जा कैसे दिया? फरमा बेटा, मैंने सारी ज़िंदगी कभी किसी को अपने से कमतर नहीं समझा, सारी ज़िंदगी। आप अंदाज़ा लगाएं उस शख्स का दिल कितना साफ हुआ, सारी ज़िंदगी किसी को समझा ही नहीं कम। और एक हज़रत मौलाना तारिक़ अमीन साहब, उनके साथ जिस जिसने जो कुछ किया, ऐसा दिल शीशा लिए फिरते हैं जैसे किसी ने कुछ किया ही नहीं। बुजुर्ग जो होते हैं वो खताओं से मासूम नहीं होते हैं, उनसे खताएं होते हो जाती हैं। उनकी राय से आपका इख्तलाफ हो सकता है कि आपकी राय ये हो, उनकी राय ये हो, ये हो सकता है, लेकिन उनसे बदगुमानी, उनके बारे में ज़बान दराजी, उनके उनसे बदतमीज़ी, उनकी शान के खिलाफ उनके बारे में बातें कहना, ये चीज़ इंसान को सूए खात्मा में मुब्तला कर देती है, सूए खात्मा में। आप तो अक्सर, आप में से अक्सर ने, बल्कि मैं नहीं समझता इस मजमे में कोई ऐसा होगा जो हज़रत मौलाना तारिक़ अमीन साहब के इतना करीब रहा हो, इतना करीब से उनको देखा हो, इतना गहरा उनसे ताल्लुक़ रहा हो। आप में से मुझे कोई नज़र ऐसा नहीं आ रहा कि जो उनके बहुत ज़्यादा करीब रहा हो। साहिबुल बैत अदरा बिमा फीही, घर वाले को पता होता है कि घर में क्या है, करीब वाले को पता होता है कि क्या इसके अंदर में क्या है। हमने उनको सबके लिए साफ देखा। तो भाई, राह सलूक के सालिक के लिए ये लाजमी है कि अपने दिल को सबके लिए साफ रखे। वो क्या सालिक हुआ जो दिल में औरों के लिए खोट और बुग्ज लिए और दिल में वैर लिए, दुश्मनी लिए, कीना लिए बैठा हुआ है। ये कौन सा सालिक हुआ जिस दिल में कीना जैसी नजासत हो, उस दिल में अल्लाह जैसा पाक कैसे आएगा? उस दिल में नहीं आएगा अल्लाह। सबके लिए दिल साफ। और मौलाना ज़ाहिर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह इसका एक तरीका बताते थे, फरमाते थे अगर तुम दिल को हरेक के लिए साफ करना चाहते हो ना, तो अगर तुम्हारे साथ कोई ज्यादती करे तो तुम दिल उसके लिए कैसे साफ करो। मौलाना ज़ाहिर शाह साहब उसका तरीका बताते थे, यूं सोचो कि इसने मेरे साथ ज्यादती नहीं की, ये तो अल्लाह का खलीफा है, ये तो हुजूर का उम्मती है, ये मेरे साथ नहीं कर सकता ऐसे, ये तो मस्जूद मलाइका है, ये मेरे साथ कैसे करेगा। असल में शैतान ने इस पर कब्जा कर लिया है और शैतान इसको इस्तेमाल कर रहा है, लिहाजा अगर कोई किसी के सर में डंडा मारता है तो डंडे से नफरत नहीं होती, डंडा मारने वाले से नफरत होती है। तो फरमाते थे तुम यूं सोचा करो कि ये जो मेरे साथ कर रहा है ना, ये नहीं कर रहा, शैतान इससे करवा रहा है, लिहाजा इससे बुग्ज मत करो, जो इसको इस्तेमाल कर रहा है उससे बुग्ज करो। कितना जबरदस्त तरीका है भाई, है ना? अच्छा है ना? अच्छा, कितना जबरदस्त तरीका है। हर एक के लिए दिल साफ, ये नहीं कर रहा, शैतान इससे करवा रहा है। और फिर मिसाल के तौर पे एक बात फरमाते थे, मिसाल के तौर पे एक बात फरमाते थे, वो बहुत बड़े थे इसलिए वो बात फरमाते थे, मैं उसको नकल कर देता हूँ। वो फरमाते थे जो बावला कुत्ता होता है ना, बावला कुत्ता, पागल कुत्ता, जब उसको पत्थर मारा जाता है वो पत्थर को काटने भागता है, और जो सही कुत्ता होता है उसको पत्थर मारो तो पत्थर मारने वाले के पीछे भागता है। बात वाजे हो गई? बात वाजे हो गई? जो बावला कुत्ता होता है उसको पत्थर मारो तो वो मारने वाले को नहीं देखता किसने मारा, वो पत्थर के पीछे भागता है काटने के लिए। ये मुझे क्यों लगा है इसकी ऐसी की तैसी, पत्थर के पीछे भागता है क्योंकि बावला है। लेकिन जो समझदार कुत्ता होता है वो पत्थर को नहीं देखता, वो मारने वाले के पीछे दौड़ता है, उसी पे भौंकता है, गुर्राता है। हज़रत मौलाना ज़ाहिर शाह साहब फरमाते थे जब तुम्हारे साथ कोई ज्यादती करे तो तुम बावले ना बन जाया करो, बल्कि यूं सोचा करो शैतान इससे करवा रहा है, लिहाजा शैतान के दुश्मन बनो, इसके ना बनो, इस पर तो रहम खाओ कि ये मैं इसको शैतान के पंजे से कैसे छुड़ाऊँ, इस पर तो रहम खाओ कि ये शैतान के बेचारा आ गया है पंजे में, अब इसको कैसे निकालूँ। या अल्लाह, मेरा भाई, मेरा बेटा, मेरी बीवी, मेरा फला रिश्तेदार, मेरा ये, मेरा वो, उसको शैतान ने जकड़ लिया है, वो मेरे साथ ज्यादती पे ज्यादतियाँ कर रहा है, ए अल्लाह इस पर रहम कर, इसको शैतान के पंजे से छुड़ा। कितना ज़बरदस्त तरीका है, कैसा ज़बरदस्त नहज है। ये होते हैं हकीम। आजकल लोग हकीम कहते हैं, कहते हैं लुकमान हकीम का नुस्खा है। भाई लुकमान हकीम कोई हकीम थोड़ी थे अल्लाह के बंदे,
कहते हैं लुकमान हकीम का फरमान है कि खाने के बाद ना आया ना करो, मसलन लुकमान हकीम का है, बुढ़ापे का कोई इलाज नहीं। मसलन लोग समझते हैं लुकमान हकीम का कोई दवा खाना था, वहां पे बैठता था, मरीज आते थे आके उसकी वो नब्ज चेक करते थे, वो दवाई देते। ओ भाई लुकमान हकीम वो हकीम नहीं थे। हकीम उसे कहते हैं जो शरीयत के असरार और शरीयत की बारीकियां, मार्फत की बातें और दिल के अमराज के इलाज पेश करता है, उसको हकीम कहते हैं। इस हकीम को तो मजाजन हकीम कहते हैं, असल हकीम तो वो हैं। इसलिए हमारे सारे मशायख हकीम हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमत वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन। अल्लाह ताला फरमाते हैं बुलाओ अल्लाह की तरफ, अल्लाह के रास्ते की तरफ हिकमत के साथ। क्या मतलब? पहले जाके किसी, क्या कहते हैं उस यूनिवर्सिटी को जिसमें हकीम बनते हैं, तिब्बिया कॉलेज में दाखिल हो जाओ, चार साल का कोर्स करो, फिर उस पर नब्ज चेक करना सीखो, उसके बाद आके दावत दो। ये मतलब है क्या इसका? अल्लाह कह रहे हैं हिकमत सीखो। क्या मतलब? हकीम बनना नहीं, हिकमत का मतलब है इल्म सीखो, मौका शनासी सीखो, मर्दम शनासी सीखो, अल्लाह से समझ मांगो कि अल्लाह मौके की समझ अता फरमाए। हज़रत आयशा साहब रहमतुल्लाह अलैह कैसे हकीम है, और कितनी नुक्ते की बात फरमाई, कितनी हिकमत भरी बात फरमाई है कि जो तुमसे ज्यादती करे उससे बुग़्ज़ ना करो, उस पर रहम करो, इसलिए कि वो शैतान के पंजे में आया हुआ है, उसके लिए दुआएं करो। अगर हर एक अपने साथ ज्यादतियां करने वालों पे रहम खाने लग जाए तो दुनिया के झगड़े ख़त्म हो सकते, नहीं हो सकते? हकीम के इस नुस्खे पे अमल करके दुनिया के सारे झगड़े ख़त्म किए जा सकते हैं कि नहीं किए जा सकते? आप बोलते ही नहीं है। ये चार रुकावटें हैं, ये चार दीवारें हैं जो हर सालिक को अल्लाह के तालिब के सामने खड़ी होती हैं। जो सालिक इन दीवारों को तोड़ के आगे नहीं बढ़ेगा वो वहीं खड़ा रहेगा, आगे नहीं बढ़ेगा, क्योंकि दीवार को तोड़ेगा तो आगे रास्ता आसान होगा। तो वही इन चारों दीवारों को तोड़ने के लिए कौन तैयार है? इसके लिए हथौड़ा भी नहीं चाहिए, बिल्डोज़र भी नहीं चाहिए, सिर्फ आपका अपना आप चाहिए, आपका अज़्म और इरादा चाहिए, आपकी सच्ची तलब चाहिए। न बिल्डोज़र चाहिए, न इसके लिए कोई हथौड़ा चाहिए, न इसके कोई बेलचा और कस्सी चाहिए, इसके लिए आपका अपना अज़्म चाहिए कि चाहे कितना नफ्स दिल में लाए ज़बान नहीं खोलूँगा, चाहे कितना नफ्स तड़पे नज़र नहीं उठाऊँगा, चाहे नफ्स कितना तड़पे अपने आप को मिटा के रहूँगा, नफ्स को कुचल के रहूँगा, अन्ना को दफन करके छोड़ूंगा और किसी के बारे में दिल में मैल नहीं रखूँगा। ये नियत कर लें, ये चार चीजों की नियत कर लें, इन चारों दीवारों को गिराने की नियत कर लें, यकीन जानिए जब अगली दीवार आखिरी दीवार गिरेगी ना सामने अल्लाह होगा। उसके बाद कोई अलग से दौड़ नहीं लगानी, बस चौथी दीवार को गिराओ तो पीछे अल्लाह है। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी सच्ची तलब नसीब फरमाए, इन सारी दीवारों को खुदा गिराने की तौफीक अता फरमाए। कोई तुझ से कुछ कोई कुछ मांगता है, मैं तुझसे तुझी को खुदा मांगता हूँ। कोई मुझसे पूछे मैं क्या चाहता हूँ, मैं अपने खुदा से खुदा मांगता हूँ। वो हो जाए मेरा मैं हो जाऊँ उसका, यही रात दिन में दुआ मांगता हूँ। यही मकसूद है, यही मतलूब है, इसी की दौड़ है, इसी के लिए इतने लंबे सफ़र किए हैं। धुंध की वजह से नौ नौ घंटे छः छः घंटे सड़कों पे खड़े थे और मोटरवे वाले चढ़ने नहीं दे रहे थे, लेकिन हमने हिम्मत ना हारी, हमने कहा नहीं जाना है, अब निकले हैं तो वापस नहीं जाना, जाना है। सर्दी थी लेकिन जाना है, महंगाई है लेकिन जाना है, किराए बढ़ गए हैं, ये बसों वाले अल्लाह के बंदे
जब पेट्रोल चढ़ता है तो किराया चढ़ा लेते हैं, पेट्रोल गिरता है तो चढ़ा नहीं गिराते, वहीं के वहीं रहते हैं। अल्लाह इनको हिदायत दे, इनको समझ दे। लेकिन राह सलूक के सालकीन और अल्लाह के तालबीन ने कहा किराए चाहे कितने ही ज़्यादा हों जाना है, अल्लाह की मोहब्बत को पाना है। इतनी कुर्बानी कर ली है तो अब इन चार दीवारों को भी गिराएं, गिराएंगे ना इंशाल्लाह। और अल्लाह से रो रो के मांगें, या अल्लाह मैं नहीं गिरा सकता, इसे तू गिरा। हम इसकी कोशिश करें, ठीक है ना इंशाल्लाह। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए।